జై కుపాడు. వెల్కమ్ ఆల్ టు ద సిరీస్ ఆఫ్ హ్యాపీనెస్ టు ద థర్డ్ సెషన్. నౌ ఐ రిక్వెస్ట్ చేతన్ ప్రభు అండ్ సృష్టి ప్రభు వదతీయ సేవ. ఓంకారం బిందు సంయుక్తం నిత్యం ధ్యాయంతి యోగినః కామదం మోక్షదం చేవ ఓంకారాయ నమో నమః. గురుర్బ్రహ్మా గురుర్విష్ణు గురుర్దేవో మహేశ్వరా గురుర్సాక్షాత్ పరబ్రహ్మ తస్మై శ్రీ గురువే నమః. తస్మై శ్రీ గురువే నమః. అజ్ఞాంతిమిరాంధానాం జ్ఞానాంజనశలాకయా చక్షురుణ్మిలితం యేన తస్మై శ్రీ గురువే నమః. తస్మై శ్రీ గురువే నమః. తస్మై శ్రీ గురువే నమః. ఖుదా తు బతా తేరా క్యా నామ హై తు హై రహతా కహాన్ తేరా క్యా కామ హై. Thank you.
करछे बयां शान में तेरी लिखते हैं परछे वहां शान में तेरी लिखते हैं परछे वहां सबके भगवान अपने ही अपने जहां सबके भगवान अपने ही अपने जहां ना समझ तुझको समझे ना मत क्योंकि खेल के सागर जब था गजब ढा दिया खेल के सागर जब था गजब ढा दिया नेकियों को बदी से मिला दो दिया लेना कब तक तुम्हे सबका इम्तिहान है अब सभी के दिलों में ये अरमान है लेना कब अब सभी के दिलों में ये अरमान है ऐ खुदा तू बता तेरा क्या नाम है तू है रहता कहाँ तेरा क्या काम है क्या है तेरी हकीकत जो गुमनाम है तुझ पे खुद को छुपाने का इल्जाम है ऐ खुदा तू बता तू है रहता कहाँ तेरा क्या नाम है तेरा क्या काम है ऐ खुदा तू बता तू है रहता कहाँ तेरा क्या नाम है तेरा क्या काम है ऐ खुदा तू बता तेरा क्या नाम है तू है रहता कहाँ तेरा क्या Hello, may I know who are you? Hello, I'm Simran. No, I am asking who are you? I said I'm Simran. Again, you got me wrong. I am asking who are you? I am a girl, a student. My name is Simran. What else? See, you said your name is Simran. Did I ask your name? No, I am asking who are you? Okay, but sorry, I did not get you. Well, that's where the challenge lies. There are so many like you, like me, who don't even know who they are and why they are here. Oh, so you're asking me something more higher than my name, my fame, my personality. You are asking me something more higher, right? So let me give you an answer that a follower of Bain Prabhu will surely answer. That I am not Simran. I am not a student, I am not a girl. I am a gift of salvation, a gift of being. I am happy, alive and energetic. Indeed, that's what I wish to listen. My answer that you are
someone more higher than your outer appearance. Yes, you are God, happy in every situation, an immortal soul. Yes, friends, the golden rule of life is just to be happy. As Bain Prabhu said, it's not your name that defines your happiness. It's your karma that leads you to happiness. Yes, very true. Under the grace of Bain Prabhu, one day we will surely pass this powerful journey of enlightenment. And yes, leaving all our intellectual dwarfisms, now we can find easy solutions to all our complicated problems. As Bain Prabhu said, jisse fear hai, use faith ke saath paar karo, and fear will disappear. Yes, friends, happiness is not a happening. It is a state of mind that is appreciating and enjoying everything that you have. Very right, Rajat Prabhu. And after what Bain Prabhu explained, the meaning of contemplation, now we very well know what is real and what is fake, what is temporary and what is permanent. Yes, thank you, Bain Prabhu, for showing us the way towards a happy life. Now, we very well know that no matter what may happen, the outcome will be full of joy and happiness. So now, not spending a single more minute, I would like to request Bain Prabhu to continue this journey of happiness and continue the session with Habit of Happiness Part 3. हैप्पी मॉर्निंग. सबसे पहले तो आज जो भी यूथ यहाँ आए हैं, इतनी बारिश में भी आई वुड लाइक टू गिव देम अ ह्यूज अप्लॉड. वी शुड ऑल, तुम भी दो अपने आप को अप्लॉड. यू शुड ऑल्सो अप्लॉड योर सेल्फ, एटलीस्ट यू गॉट दिस करेज कि इतनी बारिश में बहाना वहाना बनाए बिना तुम लोग इस सेशन तक पहुंचो. दिस शोज योर पैशन एंड कीप दिस पैशन अलाइव. कीप दिस पैशन अलाइव बिकॉज ये पैशन ही तुम्हें जिंदगी में कहीं पहुंचाएगा. अ बिग अप्लॉड फॉर एवरीबडी एंड फ्रॉम एवरीबडी. फ्रॉम एवरीबडी तुम लोग हाथ उठा के ताली बजा सकते हो. आई कैन सी. ओ थैंक यू सो मच. आप लोग भी बैठ जाओ. So all these sessions are about habits of happiness. Is happiness becoming your habit? Yes or no? Is it? Little bit. थोड़ा थोड़ा अब लग रहा है कि हाँ, खुश रहने की हमें भी आदत पड़ती जा रही है. No matter what. ये बारिश हमें क्या परेशान करेगी? ये ऐसी रेनिंग सिंस आई थिंक मोर देन 36 आवर्स इट्स रेनिंग एंड व्हाट दे हैव ऑलरेडी फोरकास्टेड दैट इट विल रेन फॉर नेक्स्ट 72 आवर्स. वैसे कभी फोरकास्ट सच नहीं होते, इसलिए तुम चिंता मत करो, अभी थोड़े टाइम में बंद हो जाएगी. अगेन वी कम टू दिस ब्यूटिफुल सेशन एंड द सेशन वॉज प्रिसीडेड बाय दिस ब्यूटिफुल भक्ति. आई खुदा तू बता तेरा क्या नाम है, तू है रहता कहाँ, तेरा क्या काम है, क्या हकीकत है तेरी जो गुमनाम है, तुझ पर खुद को छुपाने का इल्जाम है. देखो, तुम्हें अब तक वह खुदा मिल चुका होता ना तो तुम यहाँ मेरे सामने ना बैठे होते, खास सुनने के लिए तो नहीं बैठे होते. बिकॉज द इटर्नल हैप्पीनेस, दैट इनफाइनाइट हैप्पीनेस उस खुदा के अंदर रही है. और एक बार किसी व्यक्ति को खुदा मिल जाए, उसके बाद उसकी दौड़ बंद हो जाती है, ढूंढने की दौड़ बंद हो जाती है.
जिंदगी में हम सभी क्या ढूंढ रहे हैं, मैं शायद 2 साल से एक ही बात समझा रही हूँ तुम लोगों को. द गोल ऑफ एवरी गोल इज हैप्पीनेस. द गोल ऑफ एवरी गोल इज द गोल ऑफ एवरी गोल द वन हु इज सिटिंग बिसाइड्स क्या है. हमारी हर कार्य, हमारे हर काम के पीछे हमारा उद्देश्य क्या है, हमें चाहिए क्या. तुम दुख चाहते हो, तुम यहां आकर भी दुखी होना चाहते हो, तुम रेस्टोरेंट में जाकर भी दुखी होना चाहते हो, तुम पढ़ाई कर भी दुखी होना चाहते हो, भले तुम हो रहे हो अभी, दैट इज डिफरेंट, लेकिन फाइनली व्हाट इज द गोल बिहाइंड इट, बिहाइंड लर्निंग, बिहाइंड अर्निंग, बिहाइंड स्टडिंग, बिहाइंड डूइंग एनी एक्टिविटी इन लाइफ, तुम्हारा उद्देश्य, तुम्हारा गोल, तुम्हारा एम, तुम्हारा ऑब्जेक्टिव क्या होता है. ओनली हैप्पीनेस, इजंट इट, ओनली हैप्पीनेस. और वो हैप्पीनेस भी कैसी, उसकी ब्रांड, उसकी उसको अगर हम डिफाइन करें तो वो हैप्पीनेस भी तुम्हें कैसी चाहिए. क्या तुम्हें आज तक जिंदगी में कभी हैप्पीनेस नहीं मिली, कभी मिली है ना, तो फिर किस किस चीज से मिली हैप्पीनेस सिमरन, तुमसे पूछूं तो. When you get good marks, you get happiness at that time. तो वो happiness, यानी कि वापस good marks आएंगे तो मिल जाएगी, वापस आएंगे, वापस मिल जाएगी. मतलब to get good marks is equal to happiness. But can I ask you, is this happiness eternal and infinite? Eternal मतलब हमेशा रहने वाली, और infinite मतलब उसकी quantity जो है वो it is immeasurable. जब हम किसी के लिए eternal word use करते हैं तो वो time with respect to duration होता है. With respect to duration we say it's eternal. और जब हम किसी बात के लिए infinite बोलते हैं it is with respect to quantity. ओके तो तुम्हारे जब भी अच्छे मार्क्स आए तो तुम्हें ऐसी हैप्पीनेस मिल गई जो इनफाइनाइट भी है, इटर्नल भी है. क्योंकि अदरवाइज तो जब जब तुम्हें वो मिलेगा तब तब तुम इटर्नल और इनफाइनाइट हैप्पीनेस के अंदर आ जाओगी. और जब तुम इटर्नल हैप्पीनेस में आ गए इसका मतलब इट इज नॉट गोइंग टू डाई. इटर्नल का मतलब क्या होता है, जो कभी खत्म नहीं होता. तो फिर तो तुम कभी दुखी नहीं होगी. एक बार अच्छे मार्क्स आ गए और तुम हैप्पी हो गई, फिर तो तुम कभी दुखी हुए ही नहीं होगे. इज इट सो, इज इट ट्रू? ऐसा होता नहीं है. बिकॉज आपके अच्छे मार्क्स आते हैं उससे आप जॉय की स्टेट तक पहुंच सकते हो, बट हैप्पीनेस की स्टेट तक नहीं पहुंच सकते. वॉट हैप्पीनेस वी आर लुकिंग फॉर इज ऑलवेज इटर्नल, दैट इज इन टर्म्स ऑफ टाइम, हमेशा रहनी चाहिए. एंड नंबर टू, इट शुड बी इनफाइनाइट, यानी उसकी क्वांटिटी किसी और हैप्पीनेस के क्वांटिटी से हमेशा बहुत बहुत ज्यादा होनी चाहिए. है कि नहीं, कि थोड़ी हैप्पीनेस से चल जाता है. तुम थोड़े हैप्पी हुए तो डू यू से इनफ इज इनफ, आई गॉट इनफ हैप्पीनेस, ऐसा कहते हो कभी? या तुम एक तुम्हारे जब अच्छे मार्क्स आए होंगे और तुम हैप्पी हुओगे, तुम कहते हो बस भगवान अब और खुशी नहीं चाहिए मुझे, बहुत हो गई, ऐसा कहते हो कभी तुम लोग? हाँ, एनफ, बस अब और खुशी मैं नहीं सहन कर सकता, बस बस बहुत हो गया, ऐसा कभी कहते हो? यू आर स्टिल क्रेविंग फॉर मोर एंड मोर एंड मोर. आप खाना खाओगे तो आपका क्रेविंग कहीं अटक जाएगा, इजंट इट? थर्ड फोर्थ पिज्जा पे तो यू ऑल्सो स्टॉप डाउन, इजंट इट? लेकिन हैप्पीनेस इज सच अ केस कि जितना भी मिल जाए यू आर नेवर गोइंग टू से एनफ, इजंट इट? Because you are looking for that happiness which is eternal as well as infinite. दो बातें हैं. तुम कुछ ढूंढ रहे हो और किसे ढूंढ रहे हो? किसे ढूंढ रहे हो बोलो? अब वो happiness की quality भी तुम्हें पता चल गई, क्योंकि एक good marks या गुड कार, गुड आईफोन, गुड लैपटॉप, ये सब चीजें तुम्हें हैप्पीनेस दे सकते. तो के गो एंड बाय अनदर, एक आईफोन बाय किया उसके बाद दूसरा आईफोन बाय करो, हैप्पीनेस रहेगी क्या? नहीं हो सकता. एक लैपटॉप बाय किया दूसरा करो, नहीं रह सकती हैप्पीनेस, क्योंकि तुम्हें क्या चाहिए? इटर्नल एंड इनफाइनाइट. ये दो शब्द याद रखना. तुम जिस हैप्पीनेस की शोध में हो, तुम जिस हैप्पीनेस को ढूंढ रहे हो, जिस सुख को, जिस आनंद को तुम खोज रहे हो, उसके लिए दो क्वालिटीज होनी चाहिए उसमें. नंबर वन, इट शुड बी इटर्नल, यानी एवरलास्टिंग विद रिस्पेक्ट टू टाइम, इट शुड नेवर डाई. एंड नंबर टू, इनफाइनाइट. इनफाइनाइट ही बोलू, इन्फिनिट बोलू, क्या बोलू? ऐसे ही रखते हैं, अपन लोग एक दूसरे की भाषा समझ जाए, ऐसा रखें. इनफाइनाइट हैप्पीनेस. Now the world comprises of only two commodities. One is
थिंग्स एंड अनदर इज बींग्स. इस दुनिया में क्या है, दो ही चीजें हैं. मैं तुम्हें दो बार से समझा रही हूँ, दो ही चीजें हैं. वन इज द कमोडिटी ऑफ थिंग्स. थिंग्स के अंदर क्या क्या आया, ऑब्जेक्ट्स आ गए, सिचुएशंस आ गई, रिलेशनशिप आ गया, जो कुछ भी तुमसे अलग है वो सारा उसके खाते में डालो. और दूसरा क्या है, बींग्स यानी तुम खुद. इस दुनिया में दो ही चीजें हैं, लेट मी राइट इट फॉर यू. जो भी चीज लिखी हुई फॉर्मेट में आ जाती है ना, वो हमें बहुत देर तक याद रहती है. गोल क्या है हमारा, पूरा बोलो अब ठीक से. इनफाइनाइट, इनफाइनाइट एंड एटर्नल हैप्पीनेस. आज से तुम खाली हैप्पीनेस नहीं बोलोगे, आज से तुम क्या बोलोगे, इनफाइनाइट एंड एटर्नल हैप्पीनेस. नाउ व्हाट हैपेंस, वर्ल्ड कंप्राइजेस ऑफ टू थिंग्स, टू कमोडिटीज जिसे मैं कहती हूं, थिंग्स प्लस बींग्स. थिंग्स के अंदर क्या क्या आया, तुम्हें छोड़कर जो कुछ भी है ना, आई, आई को छोड़कर जो कुछ भी है, रिमेनिंग सारी चीजें इसके अंदर आ गई. सिचुएशंस कहो, ऑब्जेक्ट्स कहो, रिलेशनशिप्स कहो, जो कुछ भी तुम सोच सकते हो, सभी कुछ इन इस थिंग्स के अंदर आ गई. डू यू एग्री और नॉट, डू यू अंडरस्टैंड दिस थिंग. इस दुनिया में बस ये दो ही चीजें हैं, थिंग्स, सिचुएशंस, रिलेशनशिप्स, या फिर दूसरी तरफ देखो तो योर सेल्फ. नाउ हु इज सीकिंग द हैप्पीनेस, हैप्पीनेस ढूंढ कौन रहा है, बींग्स के थिंग्स, बींग्स. और किस में ढूंढ रहे हैं, थिंग्स में. बींग्स ढूंढ रहे हैं हैप्पीनेस और किस में ढूंढ रहे हैं, इसलिए तुम लोग ह्यूमन थिंग्स बन गए थे एक सेशन में, लेकिन अब तुम धीरे धीरे ह्यूमन बींग्स की तरफ अपनी जर्नी शुरू करोगे. थिंग्स के अंदर हम हैप्पीनेस ढूंढते हैं, तो कभी हमने इसको चेक किया कि थिंग्स में हैप्पीनेस है कि नहीं है. अगर थिंग्स में हैप्पीनेस होती तो एक थिंग में भी होगी ना, तो सब थिंग में मिल जाएगी. जैसे अगर कोई चीज तुम्हारे पास नहीं आती, नया लैपटॉप तुम खरीदते हो, लैपटॉप इज अ थिंग, उस थिंग में वो थिंग तुम्हें हमेशा हैप्पीनेस देती है. कौन सी हैप्पीनेस चाहिए हमें, तो इनफाइनाइट एंड एटर्नल हैप्पीनेस. वो लैपटॉप तुम्हें इनफाइनाइट हैप्पीनेस देता है और एटर्नल हैप्पीनेस देता है क्या, मे बी एटर्नल देता हो लेकिन इनफाइनाइट तो नहीं देता होगा. एटर्नल मतलब लॉन्ग लास्टिंग के टर्म्स में, थोड़े काफी महीनों तक तुम्हें अपना लैपटॉप देख देख के खुशी हो रही है, लेकिन इनफाइनाइट नहीं दे रहा, बिकॉज उसके छोड़ के भी तुम दूसरी चीजों से खुशियां चाहते तो हो ही ना, कि खाली बस लैपटॉप आ गया, अब ठीक है खाने में जो मिल जाए, पहनने में जो मिल जाए, मार्क्स जैसे आ जाए, हमारा टीचर कैसा भी हो, हमारे एम्प्लॉयर्स कैसे हो, हमारे एम्प्लॉयज कैसे हो, कुछ फर्क नहीं पड़ता. नहीं, ऐसा तो नहीं होता. लैपटॉप आ जाने के बाद भी दूसरी चीजों से भी तुम्हें खुशियां तो चाहिए कि नहीं चाहिए. थिंग्स से तुम्हें एटर्नल एंड इनफाइनाइट हैप्पीनेस कभी मिल सकती है कि नहीं, मेरा ये क्वेश्चन है, हाँ कि ना, ना. और वो तुम किसी भी एक पर सैंपल टेस्ट कर लो, सैंपल टेस्ट करते हैं ना हम लोग, किसी भी एक के ऊपर सैंपल टेस्ट कर लो. जैसे तुम लोग घर पर, अगर तुम लोग कुकिंग वुकिंग जानते हो थोड़ा बहुत, राइस बनाना आता है तुम्हें, राइस सबसे इजीएस्ट रेसिपी होती है. राइस बनाने के लिए अगर रखा जाए, कैसे रखते हो, हाँ, एक बाउल लोगे, बड़ा पतीला लोगे, उसमें पानी डालोगे और उसके अंदर राइस डालोगे. थोड़ी देर बाद मॉम कहेगी कि रितिका जरा चेक करना राइस हो गया है कि नहीं, तो तुम क्या करोगी, एक दाना लेकर तुम उसको दबाने की कोशिश करोगी, कि फिर उसके बाद फिर तुम दूसरा लोगी, फिर तुम तीसरा लोगी, फिर तुम सारे दाने दबाओगी. ये आजकल की जनरेशन है, दे कैन डू एनीथिंग, दे कैन, क्या करोगी, एक दो दाने लेकर तुम्हें पता, दैट इज कॉल्ड अ सैंपल टेस्ट. मम्मी कहे अगर रितिका चेक कर लिए राइस हो गया है, मॉम अभी आधा पतीला चेक किया है आधा बाकी है, ये ऐसा कहेगी तो क्या कहेंगे इसको हम, शी इज फुलिश, क्योंकि दो चार दाने को दबाकर तुम्हें पता चल जाना चाहिए कि दो चार दाने अगर पक गए हैं इसका मतलब सारा चावल पक चुका है, इजंट इट. तो इसी तरह यहां पर भी अगर दो चार चीजों को देखकर तुम्हें पता चल जाना चाहिए ये तुम्हें एटर्नल हैप्पीनेस दे सकते हैं कि नहीं, अगर नहीं तो फिर मेक श्योर योर सैंपल टेस्ट शुड कंक्लूड दिस थिंग, कि इसका मतलब ये थिंग नहीं दे सकती तो जिंदगी की कोई भी थिंग नहीं दे सकती. लेकिन हम क्या सोचते हैं, गुड, इफ यू कैन अंडरस्टैंड दिस थिंग, गुड, हम क्या सोचते हैं, ये थिंग नहीं दे सकती लेकिन शायद वो थिंग दे दे,
है ना, ये होंडा कार नहीं दे सकती लेकिन शायद मर्सिडीज दे दे, या मर्सिडीज छोड़ो जैगुआर दे दे। तुम्हें लगता है ये नहीं, ये रिलेशन हमें हैप्पीनेस नहीं दे सकता, पेरेंट टू चाइल्ड रिलेशन, तो चलो लेट्स एंटर इनटू अ न्यू रिलेशन, हस्बैंड टू वाइफ रिलेशन, वाइफ टू हस्बैंड रिलेशन। शायद ये रिलेशन हैप्पीनेस नहीं दे सकता तो दूसरा रिलेशन ट्राई करते हैं, लेकिन व्हाई डोंट यू डू द सैंपल टेस्ट, व्हाई डोंट? एक बार चेक कर लिया, चार दाने हो गए हैं, पक गए, इसका मतलब सारे पक गए। एक बार चेक कर लिया कि सिचुएशंस क्या क्या डाला हमने इसमें, सिचुएशंस डाली और क्या डाला, रिलेशन डाला और क्या डाला, ऑब्जेक्ट्स डाले हमने, ये कोई हमें, इसको तुमने सैंपल टेस्ट किया, ये कोई हमें इटर्नल एंड इनफाइनाइट हैप्पीनेस नहीं दे सकता। और वर्ल्ड में कितनी चीजें हैं, केवल दो ही चीजें हैं, वन इज थिंग्स एंड अनदर इज बीइंग्स। तो जब वर्ल्ड के अंदर हमें थिंग्स नाम की कॉमोडिटी इटर्नल और इनफाइनाइट हैप्पीनेस नहीं दे सकती, पक्का? सुन सुन के तो पक्का हो सकता है कि नहीं, कि अभी तुम भी सारे के सारे रितिका की तरह दाने दबा के देखोगे, क्या करोगे, क्या करोगे? सुन के समझ में आता है, अगर एक चीज तुम्हें हैप्पीनेस इटर्नल और इनफाइनाइट नहीं दे सकती तो फिर कोई भी नहीं दे सकती। एक रिलेशन नहीं दे सकता मतलब कोई नहीं दे सकता, एक सिचुएशन, मार्क्स ज्यादा आ रहे हैं, अच्छे आ रहे हैं, वो तुम्हें इटर्नल और इनफाइनाइट हैप्पीनेस नहीं दे सकती, ये सिचुएशन है ना एक, तो फिर जिंदगी की कोई भी सिचुएशन तुम्हें इटर्नल और इनफाइनाइट हैप्पीनेस तो नहीं दे सकती। हैप्पीनेस जो जॉय वाला है स्टेट, वो थोड़ी देर के लिए दे सकती है, लेकिन तुम्हारी खोज किसकी है, इनफाइनाइट एंड इटर्नल। तुम्हें थोड़ी देर वाला चाहिए ही नहीं, जो तुम्हारी खोज है तुम्हें तो वही चाहिए। तुम नाइक के जूते पहनते हो, मान लो नाइकी के जूते पहनते हो और तुम्हें वो ना मिले तो तुम क्या करोगे, दूसरे ले आओगे, तुम ये कहोगे। लेकिन जो सच में ब्रांड कॉन्शियस होता है, जैसे ये यूएस में ढूंढ रही थी, कोई नाइक के जूते ढूंढ रही थी, शायद नाइक के जूते ढूंढ रही थी, उसे नहीं मिले, नहीं मिले, नहीं मिले, तो शी डिडंट एंडेड अप बाइंग एनीथिंग। मैंने देखा, एक महीने तक मेरे साथ थी, मैंने देखा वो हर स्टोर पे, जहां पर भी हम कहीं शॉपिंग पे जाते तो वो ढूंढती थी, मुझे नाइकी के शूज चाहिए, नहीं मिले। डिड यू सेटल विद अनदर ब्रांड? नो, यू केप्ट ऑन सर्चिंग, केप्ट ऑन सर्चिंग, केप्ट ऑन सर्चिंग। अगर तुम सैटिस्फाई हो जाते इन सिचुएशन, रिलेशंस और ऑब्जेक्ट वाले जॉय से, तो तुम्हारी सर्च खत्म हो जाती, इजंट इट? लेकिन तुम्हारी हैप्पीनेस की सर्च खत्म नहीं हुई, इसका मतलब योर ब्रांड इज नॉट येट अटेंड। और वो ब्रांड कौन सा है तुम्हारा, इटर्नल एंड इनफाइनाइट हैप्पीनेस। अब हमने देख लिया कि दुनिया की, इस विश्व भर की, इस पूरे संसार की कोई भी ऑब्जेक्ट, कोई भी रिलेशन और कोई भी सिचुएशन हमें इस टाइप का हैप्पीनेस नहीं दे सकता। देन व्हाट डज लॉ ऑफ रिमाइंडर सेज? लॉ ऑफ रिमाइंडर मालूम है? लॉ ऑफ रिमाइंडर क्या कहता है, कि जब ये नहीं दे सकता तो इसका मतलब ये देगा। व्हाट इज लॉ ऑफ रिमाइंडर? इनफाइनाइट हैप्पीनेस हमें चाहिए, हमें चाहिए, हम खोज रहे हैं, हमारा गोल है, हमारा सर्च है, हमारा क्वेस्ट यही है। अगर दुनिया में दो ही चीजें हैं, एक है थिंग्स, यानी ये सब चीजें डालो, और दूसरा है बीइंग्स। अब अगर थिंग्स वो जॉय नहीं दे सकता, ऐसे इटर्नल और इनफाइनाइट हैप्पीनेस, तो कौन देगा? बीइंग। Aren't you charged with this thing? Aren't you charged? तुम्हें समझ में आया कि तुम्हें joy, तुम्हें happiness eternal वाली मिलेगी कहां से? Things से नहीं मिल सकती। Then law of remainder says, जो दूसरा बचा, the remaining part जो है वही तुम्हें दे सकता है। तो अब हम इन दोनों equations को इकट्ठी कर दे, goal क्या है हमारा, चलो इसको equation number one डाल देते हैं, और दूसरा क्या बना, जो I है वही तुम्हें इनफाइनाइट और इटर्नल हैप्पीनेस दे सकता है, इसका मतलब, क्योंकि तुम्हें थिंग्स तो नहीं दे रहे, थिंग्स नहीं दे सकते। डू यू एग्री और नॉट? तुम्हें समझ में आ रहा है मैं किस तरह से सेशन को ले जा रही हूं? इट इज समथिंग वेरी साइंटिफिक, वेरी लॉजिकल। गोल क्या है तुम्हारा, ढूंढ क्या रहे हो तुम? इनफाइनाइट हैप्पीनेस को। इस दुनिया में दो ही चीजें हैं जो इनफाइनाइट हैप्पीनेस दे सकती है, नंबर वन इज थिंग्स, नंबर टू इज बीइंग्स। थिंग्स को तुमने टेस्ट, सैंपल टेस्ट करके देख लिया, अगर एक थिंग से नहीं मिला तो किसी से भी नहीं मिलेगा। और वो तुम भी अपनी 20 साल की जिंदगी रिवाइंड करके देख लो,
कभी भी ऐसा मिलता ही नहीं. तो अगर थिंग्स नहीं दे सकते तो लॉ ऑफ रिमाइंडर क्या कहता है, जो बचा वही देगा तुम्हें हैप्पीनेस. और कौन देगा? वर्ल्ड तो नहीं दे सकता, क्योंकि वर्ल्ड तो खुद इन दो चीजों से बना हुआ है. तो वर्ल्ड जब इन दो चीजों से बना है, उसमें से इसको हम निगेट करते हैं, ये नहीं दे सकता हमें, तो कौन दे सकता है? आई, आई मतलब बींग्स. अब गोल भी क्या है तुम्हारा? इनफाइनाइट एंड एटर्नल हैप्पीनेस. और आई भी तुम्हें क्या दे सकता है? अगर हम इन दोनों इक्वेशन को क्लब कर दें, मैथ्स पढ़ी है, साइंस पढ़ी है, मैथ्स के अंदर बड़ा सिंपल फंडामेंटल, व्हेन यू इक्वेट बोथ द इक्वेशंस, इक्वेशन वन एंड इक्वेशन टू, इन दोनों को तुम सब्स्टिट्यूट कर दो, इक्वेट कर दो, तो क्या मिलेगा तुम्हें? I is equal to goal, यही मिलेगा कि नहीं? I is equal to goal, इसका मतलब क्या हुआ? I am what I am looking for. I am what I am looking for. तुम खुद ही वह हो जिसको तुम खोज रहे हो. और जिस दिन तुम उसे खोज लोगे, जिस दिन तुम उसे अनुभव कर लोगे, उसी स्टेट को खुदा कहा जाता है. ये तुम्हारी भक्ति का आंसर दिया अभी तो मैंने. तुम्हारी भक्ति का आंसर दिया है, खुदा तू रहता कहां, तेरा क्या काम है, तुझ पे खुद को छिपाने का इल्जाम है. और इल्जाम इसलिए है क्योंकि हम अभी तक इसके अंदर खोज रहे थे. लेकिन जैसे ही हम इन सेशंस के थ्रू इस बात को समझ पाते हैं, लॉजिकली समझ में आता है, और एक्सपीरियंशियली भी तुम लोग थोड़ा थोड़ा समझ पा रहे हो. जो लोग मेन स्ट्रीम सत्संग के हैं, मेन स्ट्रीम सत्संग वाले एक्सपीरियंशली भी इस बात को फील कर पाते हैं कि एक्चुअल एटर्नल हैप्पीनेस तो मेरे अंदर है. फील कर पाते, जानते नहीं, तुम फील कर पाते हो कि नहीं? एक्चुअल जॉय मुझ में है. देयरफॉर व्हाट कम्स आउट टू बी द फाइनल इक्वेशन, द फाइनल थिंग इज आई एम व्हाट आई एम लुकिंग फॉर. और जब तक मैं उस आई को नहीं पा लेता, उस मैं को, उस बीइंग को, अपने आप को नहीं जान लेता, तब तक मैं इटर्नल और इनफाइनाइट हैप्पीनेस को नहीं एक्सपीरियंस कर सकता. एंड द मोमेंट यू एक्सपीरियंस, जिस क्षण में, जिस मोमेंट में तुम्हें वह एक्सपीरियंस होता है, उसी मोमेंट को खुदा कहा जाता है, ईश्वर कहा जाता है. कोई आकाश में बैठा हुआ व्यक्ति नहीं है जो भगवान है. कोई है आकाश में बैठा हुआ? बहुत ऊंचे ऊंचे तक हम लोग तो गए फ्लाइट में, लेकिन हमें तो नहीं नजर आया. तुम्हारा ये साइंस भी कहाँ कहाँ तक तुम्हारा ये सारे पहुंच जाते हैं, लेकिन कहीं नजर आता है? ईश्वर कोई व्यक्ति नहीं है जो कहीं ऊपर जाकर बैठा है. ईश्वर यानी जिसने एटर्नल और इनफाइनाइट हैप्पीनेस को एक्सपीरियंस कर लिया, उस स्टेट को, और उस व्यक्ति को फिर ईश्वर कहा जाता है. डू यू अंडरस्टैंड? Do agree to this thing? तुम्हें पूरा logic समझ में आया? Because I don't talk, like to talk without logic. आज तुम्हें समझ में आया, you are the one for whom you are looking for. I am the one whom I am looking for. जो मेरा goal है वो मैं खुद ही हूँ, क्योंकि goal तुम्हारा क्या है? Eternal or infinite happiness. बस इस तक कैसे पहुंचना है, ये हम मेनस्ट्रीम सत्संग में भी बात कर रहे हैं, और ये हम यूथ स्टडी क्लब के अंदर भी अलग अलग ढंग से बात कर रहे हैं. दो बार से जो हैबिट्स ऑफ हैप्पीनेस की सीरीज है, उसके अंदर हमने बॉडी, माइंड और इंटेलेक्ट की बात करी थी. पहली बार भी करी थी, दूसरी बार भी हमने करी. दूसरे बार में माइंड और इंटेलेक्ट के बीच का डिफरेंस बताया था. उसके बाद ग्रॉस इंटेलेक्ट और सटल इंटेलेक्ट के बीच का भी डिफरेंस हम लोगों ने देखा था. वो काफी सारी बातें हम लोग कर चुके हैं. टुडे आई एम गोइंग टू टेक अनदर मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक विच वन शुड ऑलवेज बी क्लियर अबाउट, एंड दैट इज अ टॉपिक ऑफ कर्मा, लॉ ऑफ कर्मा. हम कभी भी, हम मतलब तुम्हारी बात नहीं कर रही, जिंदगी में 70 साल के जो बूढ़े लोग होते हैं ना, उन्हें भी कभी कर्म सिद्धांत क्लियर नहीं होता, नेवर क्लियर. और जिंदगी भर यही बूढ़े, यही बुजुर्ग, यही हमसे बड़े हमें क्या समझाते हैं? बेटा अच्छे काम करो, इज़न्ट इट? कोई पेरेंट ये तो नहीं समझाएगा बुरे काम करो, अच्छे काम करो, ये समझाते हैं. लेकिन लाइफ में जब हमारे साथ कभी कुछ गलत हो जाता है, अनहोना हो जाता है, अच्छा नहीं होता, तो यही बुजुर्ग हमें कहते हैं बेटा सब भाग्य पर आधारित है. कहने को तुम्हें हमेशा यही कहा जाएगा, अच्छे कर्म करो, लेकिन रिजल्ट मिलता है तब सीधा तुम्हें कहां डाल दिया जाता है? सब भाग्य पर आधारित है. अगर सब भाग्य पर ही आधारित है तो हम अच्छे कर्म कर क्यों रहे? डू अंडरस्टैंड द क्वेश्चन?
अगर सब कुछ भाग्य ओरिएंटेड है, डेस्टिनी ओरिएंटेड है, लक ओरिएंटेड है, तो फिर व्हाट इज द यूज ऑफ गुड कर्मास? लेकिन जिंदगी भर तुम्हें सिखाया यह जाएगा कि गुड कर्मास करो, लेकिन जब भी कुछ खराब हो जाएगा, लक ही ऐसी थी, हमारी किस्मत ही ऐसी थी, हमारा भाग्य ही ये था, डेस्टिनी में यही होना लिखा था. एंड द ह्यूमन माइंड स्टार्ट्स एंड द ह्यूमन माइंड गेट्स इन टू द स्टेट ऑफ कंफ्यूजन, इजंट इट? कि अगर भाग्य ही इतना इंपॉर्टेंट है तो वाई गुड कर्मास? आज हम इस गुत्थी, ये तुम्हें उलझन है कि नहीं है पहले तो ये बताओ. मैं कोई उलझन सुलझाने जाऊं और तुमको हमें ये उलझन ही नहीं थी प्रभु, ऐसा तो नहीं है. What is good karmas? What is bad karmas? What is the law of karma actually? हम आज ये डिस्कस करेंगे. तुम्हें ये क्लियर हो गया? सर अब कर दूं? तुम क्लिक करना चाहो तो कर सकते हो इसे. आज हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक समझने जा रहे हैं. What is law of karma? Karma तुम्हें पता है क्या होता है? हाँ के ना? Actions, the things we do consciously, karma yani, you can say like this, it's almost right. Karma, the word karma has to be explained into this manner. It's the contribution of action plus intention. Karma bante hi usse, jaise world tumhara do cheezon se bana hai, kin do cheezon se? थिंग्स और बींग्स. प्लीज मेरे साथ साथ तुम भी थोड़ा बोलो ना अगर समझ में आया है तो. वर्ल्ड किन चीजों से बना है? बींग्स. तो कर्मा किससे बनते हैं? तुम्हारी एक्शंस और इंटेंशंस दोनों से. एक्शंस जिन जो कर्मा के अंदर कंट्रीब्यूट करते हैं वो होता है 1%, और इंटेंशन जो कंट्रीब्यूट करता है वो होता है 99%. दिस इज द लॉ ऑफ कर्मा. किसने बनाया? ये बहुत लॉजिकल है. किसी दिन हम बात को छेड़ेंगे तो कहेंगे क्यों 99% इंटेंशन पर जा रहा है? बिकॉज योर माइंड इज वर्किंग 99 टाइम्स मोर देन योर बॉडी इज वर्किंग, इजंट इट? योर माइंड इज वर्किंग. तुम कहीं वेकेशन भी बनाने जाने वाले हो तो तुम 2 दिन का वेकेशन मनाओगे, जो फिजिकल एक्टिविटी होगी दैट वुड बी ओनली 1% ऑफ द मेंटल एक्टिविटी विच यू हैव डन, इजंट इट? जो फिजिकल एक्टिविटी है वो हमेशा 1% होगी, और जो मेंटल एक्टिविटी रिलेटेड टू दैट वेकेशन विल बी ऑलवेज 99%. इसलिए कर्मा के अंदर कंट्रीब्यूशन दिया. इट इज अ कंट्रीब्यूशन ऑफ एक्शन प्लस इंटेंशन. एक्शन का कंट्रीब्यूशन कितना होता है और इंटेंशन का? मेक श्योर ऐसा ही होता है. देर इज नो अदर वे. तुम जो भी काम करते हो उसमें तुम क्या करते हो वो 1% ऐड करता है, और किस भाव से करते हो, तुम्हारे अंदर एटीट्यूड क्या है, वो 99% कंट्रीब्यूट करता है कर्मा के अंदर. कर्मा इज जस्ट लाइक अ बैंक. जैसे बैंक में सब कुछ ऐड डिलीट होता है ना, तुम क्रेडिट डेबिट, वैसे ही कर्मा इज ऑल्सो बैंक. वहां पर तुम्हारा एक्शन और इंटेंशन दोनों चीजों को अकाउंट में लिया जाता है, और दोनों का क्यूमुलेटिव टोटल जो होगा दैट बिकम्स योर कर्मा. दिस कर्मा हैज 2 parts विच वी आर नॉट अवेयर ऑफ. तुम्हारे बड़े बूढ़े भी शायद इस बात से वाकिफ नहीं है कि कर्मा के भी, लॉ ऑफ कर्मा होल्ड्स 2 principles विद इन. लॉ है जैसे न्यूटन का लॉ है, तो उस लॉ के अंदर भी कितने सारे प्रिंसिपल्स होते हैं ना. फोर्स का जो लॉ है उसके अंदर और 3 principles आ जाएंगे. इसी तरह लॉ ऑफ मोशन के अंदर और 3 principles. इसी तरह जो लॉ ऑफ कर्मा है उसके अंदर भी 2 principles है. 1 इज कॉल्ड प्रिंसिपल ऑफ डेस्टिनी. डेस्टिनी यानी लक कहो, भाग्य कहो, समझ में आती है बात? फिर भाग्य. एंड अनदर इज कॉल्ड द प्रिंसिपल ऑफ सेल्फ एफर्ट, या इसे कहो तो इट इज ऑल्सो कॉल्ड फ्री विल. विल पावर तुम्हारा जो है, विल पावर, फ्री विल, और सेल्फ एफर्ट या फ्री विल को अगर हिंदी में लिखूं तो इसको कहते हैं पुरुषार्थ. You understand these words now? The law of karma includes 2 principles. One is the principle of destiny and another is the principle of self-effort. The world comprises of how many things? 2 commodities. One is? And another is beings. And the goal of every goal is?
Thank you so much. The goal of every goal is infinite and eternal happiness. और जिस तरह से हमने पूरा relate किया, finally आज हम किस conclusion पर पहुँचे? I am what I am looking for. For I is equal to my goal. ज़िंदगी में अगर तुम eternal और infinite happiness चाहते हो, तो तुम्हें I से ही मिल सकती है. Being को जानकर, things को, situations को जानकर नहीं. और उस being तक पहुँचने के लिए तुम्हें law of karma को बहुत अच्छे से समझना पड़ेगा. Because it cannot be just like that के ऊपर से किसी ने टपकाया और तुम्हें वो आई एक्सपीरियंस हो गया. यू हैव टू अंडरगो द एंटायर प्रोसेस. लॉ ऑफ कर्मा इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ टू थिंग्स, एक्शंस एंड इंटेंशंस, इन विच द कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ एक्शन इज एंड द कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ इंटेंशन इज 99%. एंड द लॉ ऑफ कर्मा होल्ड्स टू प्रिंसिपल्स टू इट. नंबर वन, द प्रिंसिपल ऑफ डेस्टिनी, भाग्य. और नंबर टू, द प्रिंसिपल ऑफ सेल्फ एफर्ट, फ्री विल. पास्ट से लेकर, फ्रॉम पास्ट टिल प्रेजेंट इज इक्वल टू डेस्टिनी. आपने पास्ट में जो कुछ भी किया, किया मतलब सेल्फ एफर्ट, जो कुछ भी आपने फ्री विल से पास्ट में किया और अभी की मोमेंट तक, अभी इस मोमेंट तक आप जहां बैठे हैं, इस मोमेंट तक, इट इज कॉल्ड, तुम्हारे कर्मास को डेस्टिनी कहा जाएगा. लेकिन जो भी सिचुएशन अभी जिसमें भी आप है, उसमें प्रेजेंट से लेकर फ्यूचर तक, व्हाट अकाउंट्स? द प्रिंसिपल ऑफ सेल्फ एफर्ट. पहले इस बात को समझो. जो भी तुम आज हो, तुम आज यूथ स्टडी क्लब में बैठे हो, तुम 100-150 बच्चे जो हो, यूथ स्टडी क्लब के अंदर बैठे हो, दिस इज व्हाट योर डेस्टिनी. मेक श्योर दिस इज योर डेस्टिनी, दैट यू वर डिस्टाइंड टू बी इनटू दिस प्लेस कॉल्ड क्रिम्स ऑडिटोरियम यूथ स्टडी क्लब. यू आर डिस्टाइंड, तुम्हारे भाग्य में ही था कि तुम्हें यहां आना है. अभी जो इस मोमेंट में तुम्हें मिला, दैट इज कॉल्ड डेस्टिनी. अब इसका क्या करते हो तुम? इसको कैसे लेते हो? ऑडिटोरियम में आके सो जाते हो, या ऑडिटोरियम में आके नोट्स लिखते हो, या ऑडिटोरियम में आकर तुम सेशन के खत्म होने की वेट करते हो, या तुम बैठे बैठे टेक्सटिंग करते हो? हो सकता है कि नहीं, कोई कर रहा है यहाँ? कोई कर रहा है? नो थैंक यू. अगर कोई नहीं कर रहा, लेकिन होता तो है ना, सब एक ही ऑडिटोरियम में बैठे हो, लेकिन देयर कुड बी सो मेनी डिफरेंट पॉसिबिलिटीज विद डिफरेंट माइंड्स. कोई बहुत जल्दी थक गया हो, क्या बस बहुत हो गया, एक घंटा हो गया हमें यहाँ बैठे हुए. किसी को लगे नहीं, ये सेशन अभी और लंबा चले, वी वॉन्ट टू अटेन मोर क्लैरिटी. देयर कुड बी सो मेनी थॉट पैटर्न्स, इजंट इट? So what you have got means you all are sitting into this auditorium. This is your destiny. Past में तुम लोगों का जो कार्मिक अकाउंट था, कर्म का जो अकाउंट था, उसने तुम सबको यहां पर प्रेजेंट में इकट्ठा कर दिया. This is destiny. Okay? अब इस प्रेजेंट मोमेंट का जो तुम्हें डिस्टाइंड मोमेंट अभी मिला है, जो भाग्य का उदय हुआ है, उस मोमेंट का तुम क्या करते हो? What is the free will you are applying into this present moment? तुम इसका क्या कर रहे हो? यानी तुम टेक्सटिंग कर रहे हो, तुम खत्म होने का इंतजार कर रहे हो, तुम इंजॉय कर रहे हो, तुम इन लोगों की तरह नोट्स बना रहे हो, तुम क्या कर रहे हो? दैट विल डिफाइन योर फ्यूचर डेस्टिनी. डू यू अंडरस्टैंड? जो पास्ट में किया, वो तुम्हारे प्रेजेंट मोमेंट को डिफाइन करेगा, और जो प्रेजेंट में करोगे, वो तुम्हारे फ्यूचर को डिफाइन करेगा. समझ में आ रहा है? अगर ये स्केल बनाया जाए तुम्हारी लाइफ का, ये स्केल बनाया जाए, तो 0 to ये प्रेजेंट मोमेंट, दिस इज रूल्ड बाय लॉ ऑफ डेस्टिनी. और इस प्रेजेंट में तुम क्या सेल्फ एफर्ट करते हो, तुम क्या फ्री विल अप्लाई करते हो, तुम कैसे जीते हो, कैसे इस डेस्टिनी को लेते हो, दैट विल डिफाइन योर फ्यूचर. डू यू अंडरस्टैंड? सो विद रिस्पेक्ट टू पास्ट, यू आर द प्रोडक्ट ऑफ योर पास्ट कर्मास. But with respect to future, you are the producer of your destiny. With respect to past, you are the slave. तुम कुछ नहीं change कर सकते उसमें. लेकिन with respect to future, you are the master. तुम जैसा self effort डालोगे, जैसा free will उसके अंदर impose करोगे, जैसा कुछ डालोगे, वैसा ही तुम्हारा future होगा. Do you understand this concept or you don't understand? Destiny is your accumulated self efforts in past. Destiny भी बनी कहां से है? कोई क्लाउड तो नहीं था जिसने डेस्टिनी बना दी.
डेस्टिनी बनी कहां से है, तुमने पास्ट में जो सेल्फ एफर्ट किए थे, पुरुषार्थ किया था, मेहनत की थी, जो चूज किया था डिफरेंट ऑप्शंस में से, जो चूज किया था उसने तुम्हारी प्रेजेंट डेस्टिनी को क्रिएट किया। अब उस प्रेजेंट डेस्टिनी जब वो आई, तब उसके साथ तुम्हें क्या करना है, क्या करना है? यू हैव सो मेनी ऑप्शंस एट एवरी सिचुएशन एंड एवरी मोमेंट ऑफ लाइफ। यू आर स्टैंडिंग ऑन अ क्रॉस रोड, तुम किसी क्रॉस रोड पर ही खड़े हो, तुम्हारे पास चार ऑप्शंस तो मिनिमम होती है, चार ऑप्शंस। अब तुम वापस कौन सी ऑप्शन चूज करते हो, दैट विल डिफाइन योर फ्यूचर। सो यू आर मास्टर ऑफ योर फ्यूचर बट यू आर स्लेव टू योर पास्ट। डू यू अंडरस्टैंड दिस कंसेप्ट? लॉ ऑफ कर्मा यानी भाग्य और कर्म के साथ एक तीसरी बात भी अपने जहन में डाल लो जो कोई नहीं डालता। तीसरी बात भी, तुम्हें दो ही बातें पता चली, कर्म करो, कर्मा का एक सिद्धांत होता है, और दूसरा भाग्य। लेकिन तीसरी बात डालो फ्री विल। यू आर फ्री टू चूज, अभी प्रेजेंट डेस्टिनी में तुम्हें क्या चूज करना है, यू आर फ्री टू चूज और नॉट। तुम फ्री होते हो कि नहीं होते? कहीं तुम किसी रेस्टोरेंट में जाओ और तुमने जो खाना ऑर्डर किया था वो खाना तुमने जैसा ऑर्डर किया था वैसा नहीं आया, ऐसा होता है कि नहीं? तुम्हारे साथ ये सिचुएशन कभी आई है कि नहीं, कि तुमने जैसा ऑर्डर किया था उसके बदले कुछ दूसरा आ गया? नाउ दिस इज कॉल्ड डेस्टिनी, दिस इज कॉल्ड। अब वो उस वेटर को या उस कुक को तुम्हारे अगेंस्ट कोई प्रेजुडाइज तो नहीं है, वो उसको कोई ऐसा तो नहीं है कि नहीं इसको तो जो ऑर्डर दिया वो खाना नहीं देना, हो गया बिकॉज इट वॉज इन टू योर डेस्टिनी। ऐसा कभी होता है कि नहीं होता? तुम सिचुएशन को समझ पाते हो? अब डेस्टिनी में यह है कि तुम्हारा प्लेस्ड ऑर्डर नहीं आया, कुछ और आ गया। नाउ द प्रिंसिपल ऑफ सेल्फ एफर्ट कम्स इनटू एक्जिस्टेंस। तुम क्या करना चाहते हो? शाउट करना चाहते हो? शाउट करना चाहते हो? सीन क्रिएट करना चाहते हो? बहुत सॉफ्टली रिप्लेसमेंट के लिए डिमांड करते हो? डिपेंड करता है तुम क्या चाहते हो। या फिर तुम एक्सेप्ट कर लेते हो कि ठीक है आज खाने में यही मिलना था तो ओके लेट मी हैव इट। इट डिपेंड्स अपॉन योर फ्री विल। और जैसा तुम रिएक्ट करते हो, जैसा तुम रिएक्ट करते हो, इट विल क्रिएट अनदर अकाउंट इन योर लॉ ऑफ कर्मा, तुम्हारे कार्मिक बैंक के अंदर, एंड इट विल बी कमिंग अप इन टू योर फ्यूचर। तुम शाउट करते हो तो गुड काम करते हो कि बैड काम करते हो? जोर से बोलो थोड़ा। तुम शाउट करते हो तो गुड करते हो कि बैड करते हो? बैड करते हो। तुम ऑर्डर को रिप्लेस करने की बात करते हो, हटाओ इसको दूसरा ले आओ, अब तुम क्या करते हो? गुड कर रहे हो कि बैड कर रहे हो? बैड ही है। आर यू श्योर? ये भी बैड है। अब तुम कहते हो चल ठीक है भैया, इसको जरा आराम से बोलते हो सॉफ्टली, भैया इसे थोड़ा बदल लो ना और थोड़ा जल्दी करना, अब भूख लगी है जल्दी करना। ये क्या है? गुड विद रिस्पेक्ट टू दैट, जो पहले की दो ऑप्शंस थी उसके रिस्पेक्ट में ये बेटर है, ठीक है कि नहीं? अब तुम एक्सेप्ट ही कर लो उसको कि ठीक है आज भाग्य में यही खाने का उदय था, एटलीस्ट खाने को तो मिला, आज भाग्य में यही था। अब ये क्या है? दिस इज इवन बेटर विद रिस्पेक्ट टू द लास्ट वन, इजंट इट? सो एट एवरी स्टेज, एट एवरी स्टेप देयर इज सम बेटर ऑप्शन, बट वी आर नॉट सिलेक्टिंग द बेटर ऑप्शन बिकॉज ऑफ द वीक इंटेलेक्ट। इंटेलेक्ट के ऊपर हम बात कर चुके हैं, हमने इंटेलेक्ट को इतना डेवलप ही नहीं किया कि हम बेस्ट ऑप्शंस को सिलेक्ट कर सके, इसलिए यूजुअली क्या होता है, हमारा ऑर्डर रॉन्ग प्लेस हो गया है, रॉन्ग आया है हमारे पास, और हम सीधा शाउट करने लगते हैं। डेस्टिनी ने बैड कर्मा था तुम्हारे अकाउंट्स में, इसलिए रॉन्ग ऑर्डर लाया, लेकिन तुमने साथ में बैड काम किया, तुमने शाउट किया तो क्या किया? रॉन्ग बैड काम किया। फ्यूचर में द सिचुएशन इज गोइंग टू रिपीट, फ्यूचर में द सिचुएशन इज गोइंग टू रिपीट, बिकॉज द कॉस्मिक लॉ सेज, मार्केट द कॉस्मिक लॉज सेज, लॉस नहीं लॉज, जो कॉस्मिक विश्व के सिद्धांत है वो ये कहते हैं कोई भी सिचुएशन जब बार बार तुम्हारी जिंदगी में आ रही है, कोई भी सिचुएशन, कोई भी फेलियर बार बार तुम्हारे जीवन में आ रहा है, इसका एक ही मतलब होता है कि वो सिचुएशन तुम्हें जो सिखाना चाहती थी तुम नहीं सीख रहे, इसलिए बार बार तुम्हारे पास भेजी जा रही है। मार्क द स्टेटमेंट।
तुम्हारी जिंदगी में बार बार कोई घटना घट रही है, तुम हर कंपनी से फायर ऑफ किए जा रहे हो, तुम्हारे मार्क्स एक्सपेक्टेड थे उससे कम आ रहे हैं, एक्सपेक्टेड जेन्युइन एक्सपेक्टेशन, बाकी तो 60% वाला भी 90% क्लेम करता है, दैट इज नॉट जेन्युइन एक्सपेक्टेशन. तुम्हारे अगर कम मार्क्स आ रहे हैं, तुम्हें रिलेशनशिप में धोखा मिल रहा है, ऐसा भी तो होता है, रिलेशनशिप्स में धोखा मिल रहा है, तुम्हारे क्लाइंट्स तुम्हें चीट कर रहे हैं, इसका मतलब क्या है? ये सिचुएशन डेस्टिनी तुम्हें क्यों भेज रही है? बिकॉज इट वॉन्ट यू टू लर्न समथिंग आउट ऑफ दैट सिचुएशन, एंड अनटिल यू हैपन टू लर्न व्हाट इट वॉन्टेड यू टू लर्न, वो जो तुम्हें सिखाना चाहती थी सिचुएशन, वो जब तक तुम नहीं सीख जाते, तब तक ये सिचुएशंस इट विल कीप कमिंग टू यू, इट विल कीप कमिंग टू यू टिल द टाइम यू लर्न फ्रॉम देम, एंड नाउ दे विल नॉट कम. एवरी सिचुएशन, थैंक यू सो मच. तुम्हें समझ में आया और तुम रिलेट कर पाते हो अपनी लाइफ के साथ? साथ साथ में रिलेट हो रहा है कहीं कि हाँ ऐसा ही तो हो रहा है, कोई सिचुएशन इसलिए बार बार आ रही है क्योंकि वो जो तुम्हें सिखाना चाहती थी तुम नहीं सीख पाते. तुम्हारा बार बार ऑर्डर रॉन्ग प्लेस होगा. ये मैं तुम्हें श्राप नहीं दे रही हूं, दिस इज अ लॉ ऑफ कर्मा कि अगर वो तुम्हें क्या सिखाना चाहता था, इटर्नल इनफाइनाइट हैप्पीनेस की तरफ ले जाने के लिए एक्सेप्टेंस वॉज द ओनली चॉइस. थैंक यू ग्रेटिट्यूड का भाव के चलो इतना तो मिला, ग्रेटिट्यूड के भाव से तुम बस उसको एक्सेप्ट कर लो तो ये धीरे धीरे तुम्हें इटर्नल और इनफाइनाइट हैप्पीनेस की तरफ ले जाने का एक स्टेपिंग स्टोन था, लेकिन तुम नहीं सीख पाए, इसलिए अगली बार वापस तुम्हारा ऑर्डर, तुम बोलो, तुम ही बोल रहे हो, देखो अगली बार क्या होगा, वापस या तो लेट आएगा, लेट ऑर्डर आएगा, पास वाले का पहले आ गया, तुम्हारा बाद में आएगा, गलत आएगा, जो तुमने बोला है वैसा नहीं आएगा, ब्ला ब्ला थिंग्स आर गोइंग टू हैपन विद यू. मेक श्योर लॉ ऑफ डेस्टिनी क्या कहती है, जो तुमने पास्ट में सेल्फ एफर्ट्स किए टिल प्रेजेंट मोमेंट, अभी का मोमेंट, 5 मिनट पहले का भी नहीं, अभी का, तब तक उसका इन्फ्लुएंस है, इन्फ्लुएंस. लेकिन इस मोमेंट में तुम क्या चूज करते हो, हाउ यू चूज टू रिएक्ट, हाउ यू चूज टू रिएक्ट, तुम किस ढंग से रिएक्ट करना चाहते हो. और कम से कम 4 ऑप्शंस हर फील्ड में होती है, तुम कौन सा ऑप्शन चूज करना चाहते हो, दैट विल डिजाइन योर डेस्टिनी फॉर द फ्यूचर. समझ में आई? काम क्या करना है तुम्हें, पूरे प्रोसेस में तुम्हें अपना इंटेलेक्ट इतना ग्रो करना है कि तुम बैड से बेटर ऑप्शन की तरफ आ सको, बेटर से. मेरे टीचर मुझे यूजुअली बोला करते थे, वेरी नाइस स्टेटमेंट यूज टू टेल मी, दैट इफ यू गेट अ बैड रिजल्ट द बैड कैन बी टर्न इनटू गुड, द गुड कैन बी टर्न इनटू बेटर, द बेटर कैन बी टर्न इनटू बेस्ट, एंड बेस्ट कैन स्टिल बी बेटर्ड. ऐसा बोलते थे मुझे, और वहीं से मुझे ये पैशन आया कि हाँ अगर बेस्ट पर भी पहुंच गए वो भी बेटर हो सकता है, बिकॉज द डिग्री ऑफ गुड इट कीप्स ऑन चेंजिंग. गुड बेटर बेस्ट के आगे जो डिग्री है वो डिफरेंट, द बेस्ट कैन ऑल्सो बी बेटर्ड. तो तुमने कोई बैड ऑप्शन चूज कर लिया है लाइफ में तो क्या हुआ, वहां से गुड की तरफ आ सकते हो, गुड से बेटर की तरफ, बेटर से बेस्ट, एंड इवन एवरी बेस्ट कैन ऑल्सो बी बेटर्ड. मेक श्योर हो सकता है कि नहीं हो सकता, देयर इज नो एंड अंटिल यू गेट द इटर्नल एंड इनफाइनाइट हैप्पीनेस. इररिस्पेक्टिव ऑफ व्हाट योर इंटेलेक्ट इज तुम्हारा प्रेजेंट इंटेलेक्ट का स्टेट क्या है, उसका कोई फर्क नहीं पड़ता इस डेस्टिनी के ऊपर. नो मैटर व्हाट योर इंटेलेक्ट इज, वो आएगा तो आएगा ही. तुम कितने भी इवॉल्व हो, तुम कितने भी अच्छे हो, लेकिन फिर भी अगर तुम्हारे पास्ट कार्मिक अकाउंट्स ऐसे हैं तो तुम बहुत अच्छे, तुम साधु कैटेगरी के भी इंसान हो. कई बार हम देखते हैं ना संत लोगों के जीवन में इतनी तकलीफ क्यों आती है, अच्छे लोगों के जिंदगियों में इतनी परेशानी क्यों है, वो इसीलिए है क्योंकि तुम अच्छे अभी हो राइट नाउ, लेकिन तुम्हारे जो पास्ट कार्मिक अकाउंट्स हैं वो बुरे हैं, एंड तुम्हारे अभी अच्छे होने का कोई प्रभाव तुम्हारे पास्ट कर्मास पर नहीं पड़ता. मेक श्योर वो आएगा, लेकिन हाँ तुम्हारा फ्यूचर क्या होगा इसका इंटेलेक्ट इज टेकन इंटू अकाउंट.
तुम क्या फ्री विल से चूज करोगे वो कौन कौन पक्का कौन करेगा, तुम्हारा इंटेलेक्ट ही। इनफैक्ट लास्ट सेशन के बाद ही मुझे किसी ने पूछा था कि प्रभु हमारे इंटेलेक्ट को हम ग्रो कैसे करें। मैंने वो डिफरेंसेस तो बता दिए थे, आई थॉट इट इज सो सिंपल टू अंडरस्टैंड, बट स्टिल समबडी केम टू मी एंड आस्क्ड दिस क्वेश्चन कि प्रभु हम अपने इंटेलेक्ट को ग्रो कैसे करें। क्योंकि बात ये होती थी कि जैसे भी सिचुएशन आती है ना, जो हमारा अभी हमारे पास डेटा है हम उसके अकॉर्डिंगली रिएक्ट कर डालते हैं। कोई पीछे हॉर्न मार रहा है तो हम जोर से गुस्से होंगे, कोई हमें साइड नहीं दे रहा तो हम जोर से गुस्से हो जाएंगे। तो एग्जिस्टिंग डेटा के आधार पर हम तुरंत ही रिएक्ट कर लेते हैं। हाउ टू ग्रो योर इंटेलेक्ट, स्टार्ट यूजिंग इट। किसी भी चीज को ग्रो करना, स्ट्रेंथन करने के लिए तुम लोग कोई जिम में गए हो कभी? जिम में गया है कोई? कोई तो गया होगा। हाँ हाँ, हाथ खड़ा करो। ओके, अगर तुम जिम में गए हो तो तुम्हें किसी मसल को स्ट्रेंथन करना है तो क्या कराया क्या जाता है? कीप यूजिंग इट इन वन फॉर्म और अदर। तुम उसको जितना यूज करोगे, उसका एक्सरसाइज करोगे, उतनी वो मसल तुम्हारी स्ट्रेंथन अप होती है कि नहीं? डू यू एग्री? डू यू अंडरस्टैंड? सिमिलरली तुम अपने इंटेलेक्ट को भी कैसे ग्रो कर सकते हो, हर सिचुएशन में यूज योर इंटेलेक्ट, यूज द ऑप्शंस। क्या एंगर इज द ओनली ऑप्शन? कोई पीछे से हॉन्किंग कर रहा है तो एंगर इज द ओनली ऑप्शन? देयर कुड बी अदर ऑप्शन। ट्राई टू थिंक ओवर द ऑप्शन, यूज द ऑप्शन, इट विल ग्रो योर इंटेलेक्ट। यू अंडरस्टैंड इंटेलेक्ट कैसे ग्रो होता है? क्योंकि जितना इंटेलेक्ट, थैंक यू सो मच, जितना इंटेलेक्ट तुम्हारा डेवलप होगा ना, उतना ही तुम्हारा फ्री विल, तुम्हें ज्यादा ज्यादा ऑप्शन मिलेगी कि इस सिचुएशन में ऐसे रिएक्ट करूं कि ऐसे करूं। एंड फ्रॉम बैड यू कैन बिकम गुड, गुड टू बेटर, बेटर टू बेस्ट, एंड बेस्ट कैन गेट बी बेटर। तुम कहीं तक भी पहुंच सकते हो। द मोमेंट द बेस्ट बिकम्स, स्टार्ट बिकमिंग बेटर, more better, then you are on the way to infinite and eternal happiness called bliss. Any questions till now? अभी तक कोई question? No question? कुछ समझ नहीं आया, सब कुछ समझ में आ गया? कुछ समझ नहीं आया या सब कुछ समझ में आ गया, क्या मानूं मैं? कुछ तो आंसर दे दीजिए। कुछ समझ नहीं आया कि सब कुछ समझ में आ गया? तो बोलो, सब कुछ समझ में आ गया। बोलो, सब कुछ समझ में आ रहा है अवनी अभी तक? सो तुम अपनी डेस्टिनी के लिए मास्टर हो कि स्लेव हो? यू आर द मास्टर। यू आर प्रोडक्ट ऑफ योर पास्ट बट यू आर प्रोड्यूसर ऑफ योर फ्यूचर। तुम स्लेव हो अपने पास्ट कार्मिक अकाउंट्स के लिए, लेकिन तुम मास्टर हो व्हाट यू कैन डू इन फ्यूचर, व्हाट योर व्हाट डेस्टिनी यू कैन ब्रिंग इनटू फ्यूचर। क्योंकि ये वाली डेस्टिनी भी बनी किससे है? डेस्टिनी बनी किससे? सेल्फ एफर्ट पास्ट के। और फ्यूचर की डेस्टिनी भी बनेगी किससे? सेल्फ एफर्ट प्रेजेंट के। इसलिए व्हाट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट कमोडिटी इस पूरे चीज के अंदर, सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? फ्री विल, सेल्फ एफर्ट। पुरुषार्थ को छोड़कर और कुछ इंपॉर्टेंट ही नहीं है। तुम्हारा जो अभी का भी भाग्य है वो तुम्हारा पास्ट का पुरुषार्थ था, और जो आगे का भी भाग्य बनेगा वो वर्तमान का पुरुषार्थ होगा। समझ में आ रही है बात? इसलिए व्हाट इज मोस्ट इंपॉर्टेंट इज फ्री विल। एंड टुडे एक्चुअली व्हाट आई वांट टू टीच यू अकॉर्डिंग अलोंग विद द लॉ ऑफ कर्मा, आई वांट टू टीच यू वन थिंग, हाउ टू चूज द फ्री विल, हाउ टू चूज। क्योंकि क्या राइट है क्या रॉन्ग है, भाई पार्थ के एंगल से कोई चीज राइट है तो वो अवनीश के एंगल से रॉन्ग हो सकती है, रितिका के एंगल से राइट है तो दिव्या के एंगल से रॉन्ग हो सकती है कि नहीं? देन व्हाट इज अ यूनिवर्सल राइट एंड यूनिवर्सल रॉन्ग? आज मुझे तुम्हें ये सिखाना है। तुम जब तक ये नहीं समझोगे मैं आगे नहीं बढ़ पाऊंगी। सो डू यू अंडरस्टैंड टिल नाउ? समझ पाए हो? हाँ। ये पीछे वाले सो रहे हैं क्या? ये ताली क्यों नहीं बजाते? Yes. तुम जितने हैप्पीनेस के साथ इन सेशंस को लोगे ना, उतना तुम हैप्पीनेस की ओर आगे बढ़ोगे। तुम स्ट्रेस्ड आउट तो नहीं हो गए? अच्छा, ये सुनकर कि यू आर स्लेव टू योर पास्ट बट यू आर मास्टर टू योर फ्यूचर, यू आर प्रोडक्ट टू योर पास्ट, यू आर थिंक अगेन। मुझे नींद में भी कोई उठा के पूछे ना तो मैं गलत नहीं बोल सकती, और अभी तो प्रभु कृपा से मैं जाग रही हूं।
You are slave to your past and you are future to your master. You are product of your past, but you are producer of your future. ये सुनकर कितनों को मजा आ गया और कितने dull feel हो रहे हैं? क्यों? No, we are slave to our past. कितने? बताओ पहले मुझे. कितने? कितनों को मजा है सुनके? Wow, we are master. Wow. हाँ, नमन, नमन, नमन ना? हाँ. और किसको? Oh no, we are slave to what we have done. वो टू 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 करके नीचे गिर जाता है ना, ऐसा कुछ एक कार्टून होता है ऐसा कुछ. तुम लोग बजाते थे ना बीच में, वो कीबोर्ड पर भी ऐसा कुछ कोई इवेंट था उसमें बजा रहे थे. तो किसको ऐसा लगा? ओह नो, हम तो गुलाम हैं. और किसको लगा? वाओ, इसका मतलब जो भी पास्ट में हुआ सो इट कैन नॉट बी अंडन, बट यस स्टिल यू आर द मास्टर, यू आर द प्रोड्यूसर ऑफ योर फ्यूचर. उत्साह आया, पैशनेट फील हुआ तुम्हें लगा कि यस यू कैन रूल योर लाइफ, यू कैन रूल योर डेस्टिनी. तुम्हें लगा ऐसा तो मैं आगे चलूं, नहीं तो फिर कोई फायदा नहीं है. पक्का? गुड एनफ. चलो, फ्री विल भी जो है, लेट मी गिव यू एन एग्जांपल, कुछ एग्जांपल्स के साथ शेयर करती हूं. जैसे डेस्टिनी क्या है? इट इज जस्ट लाइक अ बैंक बैलेंस. बैंक बैलेंस तुम्हारा है कुछ, एक बैंक बैलेंस है, समझो 1,00,000 रुपए का तुम्हारे पास कोई बैंक बैलेंस है. योर बैंक बैलेंस एट एनी मोमेंट, एट एनी टाइम इज कॉल्ड डेस्टिनी. ठीक है, अब इररिस्पेक्टिव ऑफ दिस बैंक बैलेंस, योर एबिलिटी टू अर्न और लूज रिमेन्स डिफरेंट, इजंट इट? तुम्हारा 1,00,000 का बैंक बैलेंस है, इसका मतलब अब तुम प्रॉफिट ही करने वाले हो या लॉस करने वाले हो, ऐसा कभी पक्का होता है क्या? The both are totally different identity, isn't it? Irrespective of what your bank balance is, your ability to earn means to gain, or your ability to make loss is totally independent. Similarly, bank balance of 1,00,000 is called principle of destiny, and your ability to lose, your ability to lose or lose money or gain money is independent of this 1,00,000, isn't it? तुम्हारे बैंक में 1,00,000 रुपया है, अब तुम कमाओ या तुम नुकसान करो, उससे इस बैंक बैलेंस उस पर क्या फर्क पड़ता है? कुछ भी नहीं. तुम्हारे पास 1,00,000 रुपया, इसका मतलब तुम नुकसान ही करने वाले हो या तुम फायदा ही करने वालों, ऐसा कुछ रूल तो नहीं है. तो इररिस्पेक्टिव ऑफ व्हाट द डेस्टिनी इज, तुम्हारा प्रेजेंट सिचुएशन क्या है, योर अर्निंग और लूजिंग रिमेन्स इंडिपेंडेंट ऑफ योर डेस्टिनी. यानी फ्री विल इज ऑलवेज हायर देन डेस्टिनी. तुम्हारा जो भी सेल्फ एफर्ट है, दैट इज इररिस्पेक्टिव ऑफ द डेस्टिनी. भाग्य तुम्हारे साथ तुम्हें क्या देता है और तुम क्या करते हो, ये दोनों टोटली डिफरेंट थिंग्स है. यू आर मास्टर ऑफ योर फ्री विल, इजंट इट? यू आर. इसलिए इसके लिए एक मैं एग्जांपल देती थी वॉल पेंट का. हम डेस्टिनी कब चेंज कर पाते हैं? ये प्रिंसिपल ऑफ डेस्टिनी है. ये डेस्टिनी हमारी बदलती कब है? क्योंकि तुम्हें ऐसा लगता है कि तुम्हें कोई चीट कर रहा है, तुमने एक बार उसे फॉरगिव कर दिया लेकिन फिर भी वो तुम्हें चीट कर रहा है, फिर तुमने फॉरगिव कर दिया फिर भी वो तुम्हें चीट कर रहा है तीसरी बार, ऐसा होता है कि नहीं? गलत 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 हमारे परिवार में कहीं ना कहीं हम सुनते हैं कि सब हो ही रहा है. तो ये क्या है? क्यों थिंग्स आर रिपीटिंग? ऑल्दो यू आर गिविंग गुड सेल्फ एफर्ट, फिर भी तुम्हारे साथ रॉन्ग, धोखा, चीट, ये सब होता ही जा रहा है. ऐसा क्वेश्चन होता है कि नहीं किसी को माइंड में, कि हम कितना भी अच्छा करते हैं लेकिन फिर भी हमारे साथ तो बुरा होता ही है. अंडरस्टैंड इट विद एन एग्जाम्पल. समझ लो ये एक वॉल है. वॉल दिख रही है तुम्हें? मैंने बनाई है. ये वॉल है, येलो कलर की ये वॉल है. येलो पेंट इस वॉल पर हुआ हुआ है. द एंटायर वॉल इज पेंटेड येलो. ओके, अब इस येलो वॉल के ऊपर ये इतना सा पैच तुम ब्लू डाल दो, इतना सा पैच तुम ब्लू पेंट करो, कौन सा कलर नजर आएगा? येलो एंड ब्लू बिकम्स ग्रीन. यू नो द लॉ ऑफ कलर्स, और शैल आई टेक वन सेशन ऑन दैट लॉ ऑफ कलर? तुम उसके ऊपर ब्लू पेंट करोगे
पहला पैच खाली ब्लू का लगाओ, येलो पेंट है दीवार पर है, उसके ऊपर एक कोट तुम ब्लू का मारो तो जितनी जगह तुमने मारा मतलब इतनी जगह, इतना तो येलो दिखेगा लेकिन इतना क्या दिखेगा, ग्रीन दिखेगा। कब तक ग्रीन दिखेगा? तुम दूसरा कोट मारो, वापस क्या दिखेगा, ग्रीन। तीसरा कोट मारो, ग्रीन। चौथा कोट मारो, ग्रीन। वो कब तक ग्रीन दिखेगा? क्योंकि कहीं एक पॉइंट पर आकर वो येलो भी तो ब्लू भी तो नजर आएगा ना। कब ब्लू नजर आएगा? जब तक येलो का इफेक्ट न्यूट्रलाइज नहीं हो जाता। Isn't it? Do you understand this concept? जब येलो का इफेक्ट, येलो के समझो हमने 10 कोट मारे थे, 10 कोट्स, तुम्हें दिख रहा है ना, येलो के हमने 10 कोट्स मारे थे, उसके ऊपर हमने ब्लू का 1 कोट मारा तो तुम्हें क्या दिखेगा, ग्रीन, ग्रीन दिखेगा। फिर तुम मतलब लाइट ग्रीन, या समझ लो येलो ही दिख रहा है, कहो तुम के तुम्हारा ब्लू कलर ज्यादा प्रोमिनेंट नहीं है तो तुम्हें येलो ही दिख रहा है, लेकिन तुम्हें ब्लू नहीं दिख रहा, तुम मार कौन सा कोट रहे हो, ब्लू, लेकिन तुम्हें नजर आ रहा है या तो येलो या लाइटेस्ट ग्रीन। फिर तुमने दूसरा कोट डाला, फिर तुमने तीसरा डाला, कम से कम जब तक तुम 10 कोट नहीं डालते तब तक तो वो तुम्हें येलो या ग्रीन ही दिखेगा। 11वां कोट पड़ेगा उसके ऊपर, न्यूट्रलाइज हो गया, 11वां कोट पड़ेगा उसके ऊपर तो येलो का इफेक्ट न्यूट्रलाइज हो गया, खत्म हो गया, अब ब्लू विल लुक ब्लू, नो इट विल नॉट इवन लुक येलो, नो इट विल नॉट इवन लुक ग्रीन, अब ब्लू तुम्हें ब्लू ही नजर आएगा। इसी तरह येलो इज व्हाट, डेस्टिनी, येलो वॉल क्या है, डेस्टिनी है, उसके ऊपर तुम ब्लू कोट कर रहे हो, यानी क्या कर रहे हो, सेल्फ एफर्ट, तुम सेल्फ एफर्ट कर रहे हो, तुम्हें लगता है मेरे मैंने तो सेल्फ एफर्ट किया उसे फॉरगिव करने का। डेस्टिनी क्या है, कोई तुम्हें चीट कर रहा है, तुमने सेल्फ एफर्ट क्या किया, फॉरगिविंग, लविंग, अनकंडीशनैलिटी, कुछ भी ले लो, तुमने फॉरगिविंग किया उसके लिए, ठीक है, तुमने माफ किया, लेकिन तुम कहोगे फिर वो मुझे चीट कर रहा है तो अब क्या करने का, फिर फॉरगिव। जब तक 10 कोट्स, यानी जितने मान लो जैसे एग्जांपल के अकॉर्डिंगली तुम 10 बार डीप फॉरगिविंग नहीं करते, तब तक जो चीटिंग वाला कोट तुम्हारी डेस्टिनी पे लगा है वो न्यूट्रलाइज नहीं होने वाला, और जब तक वो न्यूट्रलाइज नहीं होता तब तक वो फॉरगिवनेस अपना एक्चुअल कलर नहीं दिखा सकती। एंड फॉरगिवनेस जब एक्चुअल होती है तो इट गिव्स इटर्नल एंड इनफाइनाइट हैप्पीनेस। भगवान महावीर ने अगर फॉरगिव किया था तो क्यों, बिकॉज ऑफ दैट हैप्पीनेस, वो जिस हैप्पीनेस में थे, फॉरगिवनेस करते करते इटर्नल हैप्पीनेस तक पहुंच गए, और फिर इटर्नल हैप्पीनेस में से बाहर आए तो फॉरगिवनेस उनका नेचर बन गई थी। समझ में आता है, फॉरगिवनेस करते करते, क्षमा करते करते, लेट गो करते करते, अपना भाग्य मानते मानते, भाग्य ही है ना, येलो कोट क्या है, तुम्हारा भाग्य, तुम्हारी डेस्टिनी है, तुम्हारा भाग्य मानते मानते वो क्षमा करते गए करते गए, एनी एनलाइटेंड सोल तुम ले लो, वो माफ करते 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 उस लेवल तक पहुंच जाते हैं कि उन्हें एटर्नल एंड इनफिनिट हैप्पीनेस मिलती है, और उस एटर्नल और इनफाइनाइट हैप्पीनेस, एटर्नल और इनफाइनाइट, इट इज नेवर गोइंग टू डाई नाउ, उसके कारण अब दे बिकम अ फुल फ्लेज्ड फॉरगिवर्स, लवर्स, वो प्रेमी बन जाते हैं, वो भगवान बन जाते हैं, वो आनंद में रहने लगते हैं। यू हैव टू अटेन दैट स्टेट। तुम्हें समझ में आ रही है बात? येलो कलर इज द डेस्टिनी, ब्लू कोट इज, बोलो, ब्लू कोट इज योर सेल्फ एफर्ट। कोई भी सिचुएशन आती है तुम एक बार अच्छा करके, तुम ये मत सोचना कि एक बार अच्छा कर लिया ना तो अच्छा क्यों नहीं हुआ मेरे साथ, हजारों बार अच्छा करना पड़ता है। डू यू नो हु इज कॉलोनल सैंडर्स, डू यू नो हु इज कॉलोनल सैंडर्स, उसके बाद अगर मैं तुम्हें बताऊं, कॉलोनल सैंडर्स उसकी डेस्टिनी ऐसी थी कि वो हमेशा गरीब का गरीब इंसान ही था, ही वॉज ऑलवेज इन डेट्स, कुछ ना कुछ उसको कर्जा किसी को देना होता था, कहीं ना कहीं से ठीक है वो पूरा कर लेते थे और दे भी देते थे कर्जा। एक बार ऐसा कर्जा आया, $100, ओनली $100 का कोई बिल आ गया, कोई पेनल्टी आ गई उनके पास, जिसको पे करने के लिए उनके पास पैसे नहीं थे। उनको अचानक उनकी दादी की कोई रेसिपी याद आ गई जो उन्हें बहुत, उनकी बहुत फेवरेट थी,
उनकी दादी की रेसिपी. उन्हें लगा कि लोग वैसे भी आजकल जॉब में इतने बिजी होते हैं, तो क्यों ना मैं कुछ ऐसा क्रिएट करूं कि वो जॉब टाइमिंग से जब तक घर में पहुंचे तब तक मैं ये खाना उनके घर पर पहुंचाऊं. डिलीवरिंग द फूड टू द डोर स्टेप्स ऑफ पीपल हु आर इन टू जॉब. ये एक आइडिया था. दैट वॉज ओनली एन आइडिया इन द माइंड ऑफ कर्नल सैंडर्स. कर्नल सैंडर्स के दिमाग में आइडिया आया कि जो लोग जॉब करते हैं वो बाय द टाइम घर पहुंचे तब तक उन्हें एकदम पौष्टिक, न्यूट्रिशियस, डिलिशियस, होममेड फूड जैसा उनके घर पर पहुंचाया जाए. और इससे क्या होगा, इससे क्या होगा, लोगों को तो फायदा होगा, लेकिन मैं भी, जो ये $100 मुझे भरने हैं और नहीं है, उसके लिए मेरे पास पैसे आ जाएंगे. ही नॉक्ड ऑन द वन डोर, दे सेड नो वी डोंट वॉन्ट टू प्लेस ऑर्डर. ही नॉक्ड ऑन द अदर डोर, दे ऑल्सो सेड वी डोंट वॉन्ट टू प्लेस ऑर्डर. ही नॉक्ड ऑन द थर्ड डोर, दे ऑल्सो सेड वी डोंट वॉन्ट टू प्लेस एन ऑर्डर. इट इज सेड दैट इट इज अराउंड 1000 डोर्स दैट कर्नल सैंडर्स नॉक्ड, एंड फाइनली एट द एंड ऑफ 1000 डोर्स द फर्स्ट ऑर्डर वॉज रिसीव्ड. यू नो हु इज दिस मैन, यू नो हु इज दिस मैन? नो, ही इज द ओनर ऑफ KFC. द ओनर ऑफ KFC ब्रांड तुम्हारे है यहाँ. पूरे विश्व भर में KFC ब्रांड बहुत पॉपुलर, इंडिया में भी इतनी पॉपुलर नहीं है, लेकिन US वगैरह में हर जगह इसके आउटलेट्स हैं. इट जस्ट बिगैन विद द सेल्फ एफर्ट ऑफ कर्नल सैंडर्स. एक, दो, तीन बार ट्राई नहीं किया. डेस्टिनी गरीब रहने की कितनी थी? 1000 कोर्स लगे थे गरीबी के. और तुम तो दो बार तीन बार ट्राई करोगे क्या बोलोगे? बहुत हो गया, अपनी किस्मत में ही नहीं है. लो, इसमें 1000 बार ट्राई किया कि नहीं, कहीं ना कहीं से मुझे ट्राई करना है, बिकॉज आई वॉन्ट मनी. और 1000 बात के बाद इतना कोटिंग जो 1000 का था उसका, गरीबी का, उसने 1000 बार नॉक किया, प्लस 1 हुआ, तो वो कोट न्यूट्रलाइज हो गया गरीबी का, एंड ही बिकेम द ओनर ऑफ KFC. यकीन नहीं होता, पढ़ लेना. मैं तुम्हें वो सोर्सेज दे सकती हूँ. तुम डालना कर्नल सैंडर्स, डालना KFC ओनर, डालना गूगल पर, तुम्हें विकिपीडिया पे ये इंस्टेंस खास लिखा हुआ मिलेगा. राइट ब्रदर्स, यू नो हुआ दे, ये पता होगा कौन थे, एरोप्लेन को उनका कितना मजाक उड़ता था तुम्हें पता है? बेवकूफ लोग हैं राइट ब्रदर्स, बेवकूफ, जो हवा से ज्यादा भारी चीज को इन्वेंट करने में लगे हैं और कहते हैं हम हवा में उड़ाएंगे. कभी पॉसिबल है? हवा से भारी चीज इन्वेंट करने में लगे हैं और कहते हैं हम उसे हवा में उड़ा देंगे. कितने बेवकूफ है. 10 दिसंबर 1903, 10 दिसंबर 1903 में न्यूयॉर्क की टाइम्स मैगजीन, जो वहां से पब्लिश होती है, टाइम्स एडिटोरियल में उनका खुल के मजाक उड़ाया गया. खुल के सी द ब्रदर्स हु आर इन्वेंटिंग समथिंग व्हाट वेज मोर देन एयर एंड दे क्लेम दैट दे कैन फ्लाई इन एयर. वो इसे हवाई जहाज बनाकर उड़ाएंगे. खुल के पूरे इंटरनेशनल लेवल पर इन ब्रदर्स का मजाक उड़ा. राइट आफ्टर 1 वीक, 17 दिसंबर 1903, दे टुक देयर फर्स्ट फ्लाइट. इस मजाक से वो घबरा गए होते, डर गए होते. उन्होंने फ्री विल, अपना सेल्फ एफर्ट छोड़ दिया होता तो क्या होता, तुम बताओ क्या होता? लेकिन तुम्हारी तो कोई थोड़ी सी मजाक उड़ा दे, तुम्हारे बालों की मजाक उड़ा दे रितिका, तुम्हारे बालों की मजाक उड़ा दे, तुम्हारे कपड़ों की मजाक उड़ा दे, तुम्हारे किसी भी चीज की कोई मजाक उड़ा दे, तो तुरंत तुम्हारा क्या हो जाता है? दीज पीपल, दे डिडंट वेंट अंडर रिवेंज टुवर्ड्स टाइम्स एडिटोरियल. नो, they didn't give any damn to what the word is saying, because they were putting self effort somewhere they knew it can happen. unhone papers pe proof kar diya tha ki ha, the law of buoyancy hai, kya hai jo law hai buoyancy ka, uske karan kaun sa hota hai, हाँ, बर्नौलिस प्रिंसिपल जो है, बर्नौलिस प्रिंसिपल के आधार पर पेपर में प्रूव हो चुकी थी ये बात कि ये हो सकता है, लेकिन एक्चुअल में प्रूव होने में टाइम लगता है. वैसा ही ये लोग कर रहे थे. बट व्हाट अ फ्री विल, व्हाट अ सेल्फ एफर्ट, व्हाट अ कंसिस्टेंसी दीज पीपल वर हैविंग, इजंट इट? और हमारे क्या होता है, कोई थोड़ी मजाक उड़ा दे, हाँ वही सच होगा, हम गलत होंगे. व्हाई यू आर नॉट कंसिस्टेंट, स्ट्रांग, परसिस्टेंट एनफ टू बिलीव इन योर बिलीफ ऑल्सो? यू डोंट बिलीव, यू बिलीव इन अदर पर्सन स्टेटमेंट. तुम्हें मालूम है, एक छोटा सा 4 साल का बच्चा था,
एक दिन वो स्कूल से घर वापस आया, वो थोड़ा कम सुनता था, थोड़ा दिमाग से भी कहते हैं कम था उसका दिमाग, जैसे जो और बच्चे जितने टाइम में सीखते थे उससे बहुत धीरे सीखता था। 4 साल का जब वो था, अभी स्कूल में एडमिशन ही हुआ था, एक दिन घर आया, उसके बैग में ये नोट निकला, उसके मॉम ने निकाला ये नोट, एंड द नोट रेड, इट वॉज फ्रॉम द प्रिंसिपल दैट योर टॉमी नाम था उसका, निकनेम है, योर टॉमी इज जस्ट गुड फॉर नथिंग, ही कैनॉट स्टडी, सो कीप हिम एट होम। मदर ने नेक्स्ट डे नोट वापस डाला, आई नो माई टॉमी इज नॉट स्टूपिड बट येस हिज वेज ऑफ लर्निंग आर डिफरेंट, आई विल टीच हिम। और ये बच्चा जब बड़ा हुआ उसे दुनिया जानती है थॉमस एल्बा एडिसन, जिसे केवल 3 महीने की फॉर्मल स्कूल ट्रेनिंग मिली थी, ओनली 3 मंथ्स। तुम ताली बजाने का मन नहीं करता, तुम दूसरों के अचीवमेंट पर ताली नहीं बजा पाओगे ना, यू विल बी लूजर्स। जोर से थैंक यू सो मच। तुम ये मेरे को तालियां नहीं बजा रहे, मेरे पास जो डेटाबेस है पूरा मेरे दिमाग में उसकी तालियां नहीं है, ये ताली उनकी अचीवमेंट्स की है। वॉल्ट डिज्नी कितनी बार रिजेक्ट किया गया था तुम्हें मालूम है ना, सो मेनी टाइम्स ही वॉज रिजेक्टेड, और फिर एक चूहे को देखकर उसको आइडिया आया और उसने वो पहला मिकी माउस क्रिएट किया विच बिकेम एन आइकन टूडे। पागलों जैसी भीड़ होती है, मैंने दुनिया के अब तक 5 डिज्नीलैंड देखे हैं, मुझे शौक है राइड्स का, तुम लोग कोई तकलीफ तो नहीं है कि प्रभु भी राइड्स में ऊपर नीचे यूं जूम जाम, लेकिन आई लव बींग अ चाइल्ड, देयरफॉर आई लव डिज्नीलैंड। हम लोग किया था ना, हम लोगों ने ऊपर नीचे सब कुछ, डिज्नीलैंड आइडिया कहाँ से आया जिसे इतने लोगों ने रिजेक्ट किया, स्टिल ही बिलीव्ड हिज बिलीफ सिस्टम। तुम लोगों का अपना कोई बिलीफ सिस्टम है भी कि नहीं है ये बताओ मुझे, अपना कुछ बिलीफ सिस्टम है कि नहीं, कहाँ पहुँचना है जिंदगी में, ऐसा कोई बिलीफ सिस्टम है कि नहीं है, प्रोफेशनली कहो, मॉरली कहो, एथिकली कहो, स्पिरिचुअली कहो, कुछ है तुम्हारा, क्या है रजत? बींग अ गुड सॉफ्टवेयर डेवलपर, दिस इज योर सेल्फ बिलीफ, यू कैन डू इट। तुम्हारे को बाधाएं नहीं आती हैं, क्या करते हो? 10 कोचिंग है कि तुम 10 बार तो फेल होने ही वाले हो, फिर क्या करते हो? 3 बार में 4 बार में छोड़ देते हो, यू कीप ऑन ट्राइंग। मतलब ये एटीट्यूड तुम्हारा पहले से था क्या, अब हुआ? हाँ, थैंक यू सो मच, बिकॉज दिस गोज इन द क्रेडिट फॉर YSC, है कि नहीं? क्योंकि पहले से होता फिर तो YSC ने दिया क्या तुम्हें। बिलीव इन योर बिलीफ सिस्टम, और कुछ ना कुछ बिलीफ सिस्टम डेवलप करो अपनी जिंदगी में, कुछ तो हाँ ये तो मैं कर ही सकता हूँ। तुम्हें ठीक है हवाई जहाज नहीं तुम्हें खोजना, तुम्हें एल्बा एडिसन भी नहीं बनना, थॉमस एडिसन भी नहीं बनना, तुम्हें राइट ब्रदर्स नहीं बनना, तुम्हें वो कलोनल सैंडर्स भी नहीं बनना, लेकिन कुछ तो तुम्हारी जिंदगी में पैशन होगा, जो भी है उसके लिए तुम्हें, तुम्हारी डेस्टिनी तुम्हें रिजेक्ट करेगी उस तरफ जाने के लिए बिकॉज ऑफ द येलो पेंट, और तुम्हारा सेल्फ एफर्ट तुम्हारा इतना स्ट्रांग होना चाहिए कि वो न्यूट्रलाइज कर सके डेस्टिनी के इफेक्ट को, और जब डेस्टिनी का इफेक्ट न्यूट्रलाइज हो जाता है तो जो भी तुम्हारा बिलीफ सिस्टम होता है वो अपने आप रियलिटी में कन्वर्ट हो जाता है। योर बिलीफ सिस्टम गेट्स कन्वर्टेड इनटू रियलिटी बिकॉज ऑफ द रिपीटेड सेल्फ एफर्ट्स, नॉट वंस और ट्वाइस, रिपीटेड सेल्फ एफर्ट्स। एनी क्वेश्चंस टिल नाउ? कोई क्वेश्चन हो तो पूछो प्लीज पूछो। Yes. Means you have negative belief? Yes. Oh, that's why these sessions are there. Through these sessions, at least you will understand that you are holding a wrong belief system, and wrong belief system cannot work for you. Only a right belief system can work for you. That's what I am going to teach. Because I told you in a few minutes back only that after this law of karma, I am going to teach you 5 points. I am going to give you only 5 points to make you understand कि right belief system क्या है और right self effort क्या है। जब तुम right self effort करोगे with any belief system, good belief system, it is going to reach the success. It is that I am going to teach. Any other question? Please. येलो पेंट की बात आपने कही, जो
डेस्टिनी है वो कैसे डिसाइड होती है, कि मतलब जो हमारे पास्ट एफर्ट्स है उनकी वजह से गलत हो रहा है? बिल्कुल, आपके जो पास्ट सेल्फ एफर्ट्स है, जैसा कि बताया अभी बेटा कि डेस्टिनी क्या है, व्हाट इज डेस्टिनी, एक्यूमुलेशन, द एक्यूमुलेशन ऑफ योर एंटायर पास्ट सेल्फ एफर्ट्स। तुमने जो पहले गलत किया था उसकी डेस्टिनी ये है। एक बच्चा समझ लो रोज बर्गर खा रहा है, रोज बर्गर खा रहा है, ही इज चूजिंग अ रॉन्ग थिंग, इजंट इट, डेली बर्गर चीज और वो सारा भरा भरा पूरा बर्गर खा रहा है, तो इसके कारण एक दिन आफ्टर 10 ईयर्स ही विल फॉल सिक विद द जबरदस्त स्टमक इन्फेक्शन, उसको होगा सिक, होगा कि नहीं? अब वो कहे अरे मेरा भाग्य में था सिक होना, नो, व्हाट यू विल से, यू आर चूजिंग अ रॉन्ग फ्री विल, सेल्फ एफर्ट तुम्हारा रॉन्ग था, तुम रोज बर्गर खा खा के तुमने अपने पेट को ऐसा बना दिया, इजंट इट? सो येलो पेंट इज अवर डेस्टिनी, एंड डेस्टिनी मीन्स द एक्यूमुलेशन ऑफ पास्ट सेल्फ एफर्ट्स। इसलिए जो इंपॉर्टेंस है इस पूरे चार्ट के अंदर इज ओनली ऑफ सेल्फ एफर्ट। तुम्हें क्लियर हो रही है बात है कि नहीं? यू आर मास्टर, मास्टर ऑफ योर डेस्टिनी। कौन सी डेस्टिनी? फ्यूचर। और स्लेव है तो है, उसकी भी तुम चिंता मत करो, बिकॉज मास्टर इज ऑलवेज बिगर देन स्लेव। कौन बिगर होता है, ज्यादा पोटेंशियल मास्टर में होता है कि स्लेव में होता है? मास्टर में। तो जब तुम मास्टर हो तो फिर एंजॉय दैट। गॉट इट? गॉट योर आंसर? गुड। एनी अदर? नो क्वेश्चंस? सदगुरु होंगे उनकी जिंदगी में, मुझे तो ऐसा लगता है। आई डिराइव ऑल माई एनर्जी फ्रॉम माई लिविंग मास्टर। मेरे लिविंग मास्टर इनर्ट हो गए हैं, लेकिन फिर भी वो मेरे लिए लिविंग है, बिकॉज आई टॉक टू हिम। तुम लोग भी लाइफ में लाओ एक ऐसे कोई मोटिवेटिंग पीपल लाओ। आज का जैसे सेशन है, तुम्हें कुछ मोटिवेशन मिल रहा है कि नहीं? भाग्य के ऊपर मत छोड़ो, लॉ ऑफ कर्मा के दो पार्ट है, तुम केवल भाग्य को समझते हो, दूसरा जो है पुरुषार्थ वो कौन समझेगा? सेल्फ एफर्ट, फ्री विल, कौन समझेगा इन सबको? कोई भी सिचुएशन जब तुम्हारे पास आती है, जैसे मैं अपनी डायरी में ही लिख रही थी, कोई सिचुएशन आ गई, ट्रैफिक जैम इन रेन्स, बड़ा ऑब्वियस सा, बड़ा कॉमन सा प्रॉब्लम है आजकल, चैलेंज, नो प्रॉब्लम सर, चैलेंज क्या है? जैम हो गया, ट्रैफिक, इतनी बारिश पड़ रही और तुमने कहीं मीटिंग पर पहुंचना है, तुम्हारे फ्री विल के पास चार ऑप्शंस, मैंने कहा ना मिनिमम होगी, चार के बदले 40 भी होगी, लेकिन चार तो मिनिमम होगी। नंबर वन, आसपास के लोगों पर चिल्लाने लगे, हटो भाई, हटो भाई, ऐसा कर सकता, लोगों को देखा है मैंने करते हुए ट्रैफिक जैम के अंदर, आसपास के लोगों पर चिल्लाकर होगा क्या? वो भी तो जैम में फंसे तुम्हारी तरह, जो खुद ही परेशान है, तुम उन पर चिल्ला रहे हो तो तुम कहां पहुंच कहां जाओगे भाई? कहीं नहीं। तुम्हें कोई सॉल्यूशन चाहिए तो जो सॉल्यूशन में है उसके पास सॉल्यूशन मांगोगे तो सॉल्यूशन निकलेगा। जो खुद ही प्रॉब्लम में यानी जैम में फंसे हैं उससे तुम्हें सॉल्यूशन मिल सकता है कभी? स्टिल हम लोग शाउट करते हैं, या हम क्या करेंगे, वी बिकम एंग्री ऑन द म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ऑफ दिल्ली, MCD, क्या ड्रेनेज सिस्टम बनाया है, क्या बनाया इसने, किस तरह से, देखो अभी तो थोड़ी बरसात नहीं और पानी बोलो बोलो भरना शुरू हो गया, जिसके कारण गाड़ियां खराब हो जाती है, और गाड़ियां खराब हो जाती है इधर उधर, कोई गाड़ी साइड देखकर तो खराब नहीं होगी ना, गाड़ी कहीं पर भी खराब हो सकती है और उसके कारण टेढ़े मेढ़े जैम्स लग जाते हैं। डू यू एग्री और नॉट? ये सब जैम्स लग रहे हैं तो तुम क्या करोगे, सीधा सिस्टम के ऊपर शाउट करना शुरू करोगे, तुम कहां हो, यू आर स्टक इनटू अ ट्रैफिक जैम बिकॉज ऑफ रेन। व्हाट यू स्टार्ट डूइंग, द वन ऑप्शन इज शाउटिंग ऑन द पीपल अराउंड, जो तुम्हारी शाउट को सुन भी नहीं रहे क्योंकि वो भी दूसरों पर शाउट कर रहे हैं, एवरीबडी इज शाउटिंग ऑन अदर। नंबर टू, तुम क्या कर सकते हो, सिस्टम जो पूरा है MCT का उसके ऊपर ब्लेम कर सकते हो। नंबर थ्री, तुम अपने HOD को कर्स कर सकते हो, इसी टाइम पर साले को रखनी थी, मतलब सी यू डिलीट दिस वर्ड, इसी टाइम पर इसको मीटिंग रखनी थी क्या, थोड़ा आगे पीछे नहीं रख सकता था? अब तुम उस अपने ऑफिस के सिस्टम के ऊपर, ऐसा होता है कि नहीं? हाँ बोलो, ऐसा भी, सी यू हैव द पावर टू चूज, यू आर मास्टर फॉर योर सेल्फ एफर्ट। तो पहला ऑप्शन तुम्हें क्या दिया, शाउट करना आसपास के लोगों को जो सुन भी नहीं रहे, और दूसरा जो वह है ही नहीं उनके ऊपर भी तुम शाउट करते, सी योर इंटेलेक्ट, सी
See where your intellect is. Number three, तुम क्या करते हो? अपने boss के ऊपर, अपनी company के management के ऊपर चिल्लाते हो कि इसी time पर, see I am speaking so soberly, इसी time पर इनको क्या meeting रखनी थी? और चौथा, तुम examine करोगे कि क्या क्या cause क्या है तुम्हारे late होने का? Rains are not the cause. Your planning must be at flaw. तुमने प्लान किया होगा कि जैसे मैं रोज 40 मिनट में पहुंच जाता हूं, आज भी 40 मिनट में पहुंच जाऊंगा, बट नो, यू नीड टू रीप्लान योरसेल्फ ड्यूरिंग द मोमेंट्स ऑफ रेन, इजंट इट? तुम्हें एक घंटा लेकर तुम निकले होते और जिस दिन तुम एक घंटा लेकर निकलोगे ना, तुम्हें कहीं ट्रैफिक जैम नहीं मिलेगा, ये भी पक्का है. बट यू हैव टू अवॉइड दिस डेस्टिनी, यू हैव टू एंटर इन टू राइट फ्री विल, राइट सेल्फ एफर्ट. और जो भी तुम चूज करोगे, अब इन चार में से तुम जो भी ऑप्शन चूज करोगे, यानी तुम शाउट कर रहे हो, मान लो ऐसा है, डेस्टिनी ने तुम्हें जैम में फंसने की सिचुएशन दी, तुम शाउट कर रहे हो, तो डेस्टिनी नहीं चाहती थी कि तुम इसे शाउटिंग सीखो, नहीं चाहती थी, इसलिए जैम वाला सिचुएशन तुम्हें दोबारा मिलेगा, नॉट इन स्पाइट ऑफ रेन, रेन ना हो तो भी. डेस्टिनी क्या चाहती थी इससे सीखना तुम्हें, सिखाना तुम्हें, तुम अपने आप को रीप्लान करो, ये सिखाना चाहती थी. और तुम डेस्टिनी से ये लेसन नहीं सीखे ना, इसलिए डेस्टिनी विल कीप ऑन ब्रिंगिंग बैक द सिचुएशन ऑफ ट्रैफिक जैम बैक एंड अगेन इन टू योर लाइफ. मेक श्योर व्हाट यू आर लर्निंग इज व्हाट योर डेस्टिनी वांट टू टीच यू. डू अंडरस्टैंड? एनी अदर क्वेश्चन? स्टिल कुछ ऐसा लग रहा है क्वेश्चन अभी कोई बाकी है? नहीं तो आई गो टू द लास्ट पार्ट, because we want to enter into a short meditation also. Yes, you can. No question? Any question? Okay. So here we come to the last part. Pehla part kya tha hamare session ka aaj? I am what I am looking for. बहुत रिमार्केबल स्टेटमेंट है ये. कल ही हम लोगों ने अचीव किया इस स्टेटमेंट को. आई एम वॉट आई एम लुकिंग फॉर एंड दैट आई इज फुल ऑफ इटर्नल एंड इनफाइनाइट हैप्पीनेस. दूसरा पार्ट क्या था? लॉ ऑफ कर्मा को समझना. लॉ ऑफ कर्मा में हमने देखा इंपॉर्टेंस किसकी है? सेल्फ एफर्ट की. और अब ये सेल्फ एफर्ट, राइट सेल्फ एफर्ट क्या है, अब हम इसके 5 पॉइंट डिस्कस करेंगे. सो कैन आई आस्क यू सिमरन, यू कैन कम एंड राइट इट ऑन द बोर्ड. मैं बोलती जाती हूँ, एक्सप्लेन कर रही हूँ, तुम उसको अपनी तरह स्टेटमेंट में फॉर्म कर देना. यू कैन रब इट ऑफ, यू कैन क्लिक इट. वैसे इसमें तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा, तो मेरी डायरी में से क्लिक कर लेना, थोड़ा नीट है. फिर भी क्लिक कर रहे हो? हजार हजार बार करने की शक्ति कहाँ से आती होगी? जरूर कुछ अच्छा पढ़ते होंगे. सी, अगर तुम्हारे जिंदगी में सदगुरु नहीं है तो कुछ अच्छा पढ़ो, बिकॉज तुम अपने इंटेलेक्ट के अकॉर्डिंगली ही रिएक्ट कर सकते हो. और इंटेलेक्ट या तो सदगुरु तुम्हारा ग्रो करा सकते हैं या गुड बुक्स ग्रो करा सकती हैं. You have to think a lot. जैसे तुम अब तक जिंदगी जिए, ऐसे अगर eternal और infinite happiness मिलने वाली थी तो अब तक मिल चुकी होती ना. जन्मों जन्म से तुम जिस तरह जिए होगे, वैसे अगर तुम्हें eternal और infinite happiness मिल सकती तो मिल चुकी होती कि नहीं? मतलब you have to change the pattern of your living, and that can be motivated through a living master or good books. I believe in good books also. Okay, what is right self effort? Number one, during any situation in your life, जब भी कोई situation तुम्हारी जिंदगी में आती है, be a part of solution instead of being a part of problem. बहुत बड़ी बात है. Be a part of solution instead of being a part of problem. Situation जब भी कोई आती है तो तुम्हें लगता, कोई भी situation आ रही है, समझो ना, तुम्हें रात को आज खाने में खिचड़ी मिल जाए, किसको पसंद है? मुझे बिल्कुल नहीं पसंद, मुझे नहीं पसंद. तुम्हें भी नहीं पसंद, करो हाथ खड़ा, उसको ये example समझ में आएगा. इतने बच्चों को खिचड़ी पसंद है, next time से ना खिचड़ी के पार्सल बनवाना. खिचड़ी के पार्सल बना के लोगों को देना, ऐसा कुछ हो सकता. हाँ, कह रहे हैं, पीछे बैठे हैं वो. खिचड़ी बनी है मान लो खाने में, अब तुम्हें ये क्या लग रहा है? प्रॉब्लम. खिचड़ी, कोई संडे शाम को खिचड़ी बना के देते हैं, लेकिन अब मॉम ने बनाई है, दैट इज व्हाट योर डेस्टिनी. अब ये प्रॉब्लम में तुम सॉल्यूशन के पार्ट हो कि तुम प्रॉब्लम के पार्ट रहना चाहते हो? सॉल्यूशन का पार्ट क्या है? अचार डालो, भुजिया डालो और खा जाओ.
ओरिगैनो डालो, चिली फ्लेक्स डालो, डालो दो चार चीजें उसके अंदर, कुछ चटनी डालो, कुछ भी, कुछ सॉस डालो, केचप डालो, मस्टर्ड सॉस डालो, टोमेटो सॉस डालो, कुछ भी डालो, यू हैव टू बी द पार्ट ऑफ सॉल्यूशन इंस्टेड ऑफ बीइंग द पार्ट ऑफ द प्रॉब्लम. द राइट फ्री विल, मैंने तो बहुत सिंपल एग्जांपल दिया खिचड़ी का, बट यू थिंक ऑफ बिग बिग थिंग्स. तुम्हारी कंपनी में जो होता है, लोग आकर मुझे कहते थे सालों पहले जब मैं भी ऑफिस जाया करती थी, तो आई वॉज ऑन द सीट ऑफ दैट एमडी की सीट पर बैठती थी, तो वहां पर आकर मुझे कहते थे, मैम ये प्रॉब्लम है, ये कंप्यूटर नहीं चल रहा, उसके अंदर ये प्रॉब्लम है, ये डेटा हमारा उठ गया है, ऐसा ऐसा हुआ है. आई यूज टू टेल देम, यू आर एम्प्लॉयड हेयर नॉट टू पुट मी, not to send across the problems to me, but to show me the solutions to those problems. You are employed for that. That means तुम्हें सैलरी प्रॉब्लम्स बताने की नहीं दी जाती, तुम्हें सैलरी सॉल्यूशन दिखाने की दी जाती है. इसीलिए तुम्हें जिंदगी जो है ना प्रॉब्लम्स दिखाने के लिए नहीं दी, तुम्हें इतनी बड़ी जिंदगी तुम्हें सॉल्यूशंस दिखाने के लिए दी गई है. एनी सिचुएशन, आर यू द पार्ट ऑफ प्रॉब्लम और यू आर द पार्ट ऑफ सॉल्यूशन, दैट विल डिसाइड योर फ्री विल. That will. तुम कौन से देखो, कोई भी प्रॉब्लम चैलेंज आ सकता है. तुम एक टीम आजकल देते हैं ना, टीम में तुम्हें कोई मॉडल बनाने को दिया है, ऐसा होता है ना स्कूल में, कॉलेज स्कूल्स में, सब जगह तुम्हें एक टीम ग्रुप एक्टिविटी दी है. ऑफिस में भी होते हैं ग्रुप एक्टिविटी तुम्हें दिया हुआ है. उस ग्रुप एक्टिविटी के अंदर समझो चार लोग तुम्हारे ग्रुप के अंदर है, दो बेकार है यानी बिल्कुल डल, और दो तुम लोग बहुत स्मार्ट हो. नाउ यू वॉन्ट टू बी द पार्ट ऑफ प्रॉब्लम और सोल्यूशन. उनको भी इस तरह से मोटिवेट करके उनसे काम निकलवाओ, वो नहीं कर पा रहे तो तुम उनके हिस्से का भी काम करो. लेकिन अब तुम ये कह रहे हो हमारी टीम ही सबसे घटिया थी इसलिए हम हार गए, तो यू आर अ पार्ट ऑफ द प्रॉब्लम नॉट द सॉल्यूशन. दिस इज नॉट अ फ्री विल. द प्रिंसिपल ऑफ फ्री विल सेज दैट व्हेनेवर एनी सिचुएशन कम्स इन लाइफ, चेक आर यू द पार्ट ऑफ प्रॉब्लम और यू आर द पार्ट ऑफ सॉल्यूशन. इफ यू आर द पार्ट ऑफ सॉल्यूशन, यू आर अप्लाइंग द राइट फ्री विल. तुमने जो क्वेश्चन पूछा था, हम राइट सेल्फ एफर्ट कर रहे हैं कि नहीं, ये कैसे पता चलेगा? कोई भी सिचुएशन में अगर तुम सॉल्यूशन के पार्ट हो तो राइट सेल्फ एफर्ट है, एंड इफ यू आर बी अ पार्ट ऑफ सॉल्यूशन देन टू बी अ पार्ट ऑफ चैलेंज. तुम प्रॉब्लम वर्ड ही नहीं यूज करती, मतलब दैट्स गुड. बी अ पार्ट ऑफ सॉल्यूशन, दिस इज व्हाट यू आर राइटिंग. उसके ऊपर उसको टाइटल दे दो, व्हाट इज राइट सेल्फ एफर्ट, लिख दो मेरी तरह उल्टा सीधा कहीं पर भी. Do you get it? जिंदगी में कोई भी सिचुएशन आती है, तुम प्रॉब्लम के पार्ट बनना चाहते हो या सॉल्यूशन के? अगर तुम सॉल्यूशन के पार्ट बन रहे हो, सी सॉल्यूशन का पार्ट बनना, उसके लिए बहुत ब्रॉड इंटेलेक्ट चाहिए, बहुत दूसरे दूसरे ऑप्शंस ढूंढ सको उतनी तुम्हारे इंटेलेक्ट की क्वालिटी चाहिए. लेकिन अगर तुम प्रॉब्लम के ही पार्ट हो तो दिस इज नॉट अ फ्री विल. नंबर टू, सी द पॉसिबिलिटी ऑफ लर्निंग इन पेन. सी द पॉसिबिलिटी ऑफ लर्निंग इन पेन, क्योंकि मैंने तुम्हें भी सिखाया ना कि कोई भी सिचुएशन बार बार तुम्हारे पास आती ही इसलिए बिकॉज यू आर नॉट लर्निंग द लेसन एंड वॉन्टेड टू, इट वॉन्टेड टू टीच यू. कोई भी तुम 2+2=7 करके टीचर को सबमिट कर रहे हो तो टीचर रिटर्न करेगी कि नहीं, कि दिस इज नॉट राइट, रॉन्ग मार के 0 मार के दे देगी. रीटेस्ट, रीटेस्ट मतलब दोबारा से एग्जाम दो. अब दोबारा एग्जाम कब तक लिया जाएगा? जब तक तुम 2+2=4 नहीं सीख जाते. इसी तरह कोई भी सिचुएशन बार बार रीटेस्ट, रीटेस्ट तुम्हारी लाइफ में बार बार आ रही है, इसका मतलब ही ये है कि वो जो सिखाना चाहता था वो सिचुएशन तुम नहीं सीखे इसलिए रिपीट हो रही है. द डे यू लर्न द लेसन फ्रॉम दैट मिस्टेक, दैट सिचुएशन, दैट डेस्टिनी, यू आर प्रमोटेड टू नेक्स्ट रंग ऑफ लिविंग. तुम नेक्स्ट रंग ऑफ लाइफ पर पहुंच जाते हो, तुम मैच्योर कहलाते हो. हमने देखा है ना कई बार 40 साल के लोग भी कितने इमेच्योर होते हैं, देखे हैं कि नहीं? इतने इमेच्योर, दे कैन नॉट डील द सिंपल सिचुएशंस ऑफ लाइफ. क्यों? क्योंकि वो सिचुएशंस जब भी आई हैं उनसे वो जो सिखाना चाहती थी ना वो नहीं सीख पाए. लर्न फ्रॉम एवरी सिचुएशन. इसलिए सी द पॉसिबिलिटी ऑफ लर्निंग इन द सिचुएशन ऑफ पेन एंड एक्सप्रेसिंग द एटीट्यूड ऑफ ग्रेटिट्यूड इन द सिचुएशन ऑफ गेन. पेन के अंदर लेसन सीखो, गेन के अंदर ग्रेटिट्यूड एक्सप्रेस करो. ये दो चीजें, दिस इज सेल्फ एफर्ट, राइट सेल्फ एफर्ट.
तुम यदि लेसन सीख जाते हो लेकिन साथ में अपना ईगो एनहेंस करते हो, वाओ मैं हूं ना, मैं हूं ही ऐसा स्मार्ट कि मैं किसी भी सिचुएशन के अंदर सॉल्यूशन ढूंढ लेता हूं, लेसन ढूंढ लेता हूं, यू आर नॉट एक्सप्रेसिंग एनफ ग्रैटिट्यूड, एनफ ग्रैटिट्यूड, देन अगेन दिस इज नॉट राइट सेल्फ एफर्ट. पहला सेल्फ एफर्ट क्या था? बी अ पार्ट ऑफ सॉल्यूशन इंस्टेड ऑफ प्रॉब्लम. दूसरा क्या है? दूसरे के अगेन दो पार्ट है, पेन के अंदर लर्न करो और गेन के अंदर ग्रैटिट्यूड एक्सप्रेस करो. लर्न इन पेन एंड एक्सप्रेस ग्रैटिट्यूड इन गेन. लिख दिया तुमने, पेन इन लेसन लो और गेन ग्रैटिट्यूड. राइट सेल्फ एफर्ट. नंबर थ्री, फॉलो द प्रिंसिपल ऑफ एम्पथी. यू नो दिस वर्ड एम्पथी. फॉलो द, यस यू वॉन्ट टू से समथिंग? ओके ओके, आई से फॉलो द प्रिंसिपल ऑफ एम्पथी. सो डोंट डू टू अदर्स वॉट यू वुड नॉट वॉन्ट देम टू डू टू यू. देर आर टू वर्ड्स, वन इज सिंपथी एंड वन इज एम्पथी. ज्यादातर हम लोग सिंपथी से परिचित हैं, एम्पथी वर्ड अभी न्यू है. वैसे हम लोगों के सिद्धांतों में एक दया होता है और एक करुणा होता है. दया में क्या है? दया इज इक्वल टू सिंपथी. सिंपथी का मतलब आई अंडरस्टैंड योर पेन, आई अंडरस्टैंड योर पेन, दया सिंपथी. एंड एम्पथी, करुणा मीन्स आई कैन फील योर पेन. फर्क पता चला? कोई जब दुख में है तो तुम उसका दुख फील कर सको, दुखी को देखकर तुम भी दुखी हो सको, कितनी तकलीफ होगी उसको. एक है अंडरस्टैंड करना, उसे दया कहा जाता है, उसे सिंपथी कहा जाता है. और एक है तुम्हें भी, तुम अपने उसके शूज में अपने आप को डालकर फील कर सको कितनी तकलीफ होगी. कोई तुम्हें झूठ भी बोल रहा है ना, लेकिन तुम उसके शूज में अपने पैर डालो ना, क्या इसका इंटेलेक्ट होगा बेचारे का कि ये झूठ बोल रहा है इतनी छोटी सी सिचुएशन में. तो तुम तुरंत क्या हो गया? इट टर्न्स इनटू एम्पथी, अदरवाइज इट विल टर्न इनटू एंगर, इजंट इट? तुम उसके जूतों में अपने पैर डाल के देखोगे तो तुरंत एम्पथी, अरे इसका इंटेलेक्ट ही इतना डेवलप्ड है, इसको वाईएससी या सत्संग नहीं मिले, इसको पता ही नहीं चल रहा कि इसमें झूठ बोलने की जरूरत ही नहीं है. एम्पथी की फीलिंग करो, अगर नहीं होगा तो उसके बदले तुम सीधा एंगर में चले जाओगे. इसलिए फॉलो द प्रिंसिपल ऑफ एम्पथी मीन्स डोंट डू टू अदर्स व्हाट यू डोंट वांट देम टू डू टू यू. तुम जो दूसरे तुम्हें तुमसे ना करे ऐसा चाहते हो, ऐसा तुम दूसरों से मत करो. खिचड़ी बनी, खिचड़ी आज बनेगी अगर खिचड़ी तो तुम मुझे याद करोगे कि आज सुबह से हम खिचड़ी ही सुन रहे हैं, आप खिचड़ी खाने को मिल गई. व्हाट हैपेंस ना, जो तुम बहुत सुन लेते हो वो तुम्हारी डेस्टिनी बन जाती है. इसलिए आज नहीं तो इस हफ्ते में कभी ना कभी तो तुम्हें मिलेगी, क्योंकि तुमने इतनी बार खिचड़ी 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 सुन लिया तो वो तुम्हारी डेस्टिनी बन जाएगी. धीरे धीरे बनेगी कि नहीं तो हफ्ते में, नहीं तो महीने में कहीं तो खिचड़ी आएगी. खैर बात मैं ये कर रही थी, जो तुम नहीं चाहते कि दूसरा मेरे साथ करे ऐसा तुम भी दूसरों के साथ मत करो. सो सिंपल, दैट इज एम्पथी. तुम नहीं चाहते कि कोई तुम्हारे किसी काम पर चिल्लाए, तुम नहीं चाहते ना. तुम लेट आते हो घर से, तुम नहीं चाहते ना पापा मम्मी चले, यू ऑलवेज वॉन्ट स्माइलिंग फेसेस, चाहते हो ना, तुम ऐसा दूसरों के लिए करो तो इट विल बी रिटर्न टू यू. बिकॉज जो तुम करोगे, वॉट एवर यू डू, दैट इज योर कार्मिक अकाउंट एंड दैट विल कन्वर्ट इनटू योर डेस्टिनी. नेक्स्ट टाइम तुम भी लेट आओगे, पापा मम्मी भी तुम्हें हैप्पी मिलेंगे, बट नॉट एट वंस. कितनी बार? इनफाइनाइट. नहीं, देन यू विल नेवर रीच. एटलीस्ट 10 टाइम्स रखो. चलो हम लोग इतना रखें, बार्गेन करते हैं, 1000 नहीं, कॉलोनल सैंडर्स की बात छोड़ दो, हम बार्गेन करते हैं 10 बार तो तुम कम से कम एटीट्यूड रख लो. 10 बार अगर तुम सेल्फ एफर्ट का ये पॉजिटिव एटीट्यूड रखते हो तो 11वीं बार में आई चैलेंज कि वो बदलेंगे. आई चैलेंज, कर सकते हो 10 बार तक? ओके, यस यू शुड टेक दिस कमिटमेंट टू योर सेल्फ. कमिटमेंट करते हो कि नहीं करते? कम से कम 10 बार तुम गुड अपना रिएक्शन रखो, अपना राइट सेल्फ एफर्ट रखो, 11वीं बार में यू विल डेफिनेटली सी अ चेंज. लेकिन तुम तो एक बार में चाहते हो, एक बार में तो मैजिक वैंड दे दें फिर तो तुम लोगों को, यू एक बार दम दम क्या बोलते हो, जजंत्रम ममंत्रम ये सारा बोल के तुम्हें चेंज कर दें. ऐसा नहीं होता, यू हैव टू पुट सेल्फ एफर्ट. सो फॉलो द प्रिंसिपल ऑफ एम्पथी. पहला क्या है? दूसरा क्या है? पेन में से लेसन लो, गेन में एटीट्यूड ऑफ ग्रैटिट्यूड रखो, थैंक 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 टू दैट इनफाइनाइट एनर्जी. नंबर 4, कीप द हायर पर्पस इन लाइफ अलाइव. ये मैं कभी नहीं भूल सकती.
keep the higher purpose in life alive with daily performing at least one act of unconditionality. निष्काम कर्म का एक काम तो कम से कम करो. पानी का एक ग्लास उठाकर किसी कामना के बिना पानी के ग्लास उठाकर भी किसी को तुम पिला रहे हो तो तुम निष्काम कर्म कर रहे हो. ये तुम्हारी डेस्टिनी को बदल डालेगा. मेक श्योर ये हायर लॉज को ना तुम अपने आप नहीं सीख पाओगे. ये लॉज जिसने बनाए हैं उन्हें फॉलो कर लो, फॉलो कर लो. क्या तुम फोर्स इज इक्वल टू मास इनटू एक्सीलरेशन डिराइव कर सकते हो? लेकिन उसको फॉलो करके हम कितने कितने सारे रिजल्ट्स तक पहुंच सकते हैं कि नहीं? E इज इक्वल टू एम इंटू सी स्क्वायर तुम डिराइव कर सकते हो ये अपने आप? नहीं कर सकते. हाँ अब वो कॉपी पेस्ट हम कर सकते हैं, लेकिन जो फर्स्ट डिराइवेशन था जो आइंस्टीन ने किया था तुम कर सकते हो? E इज इक्वल टू एम सी स्क्वायर नहीं कर सकते. तुम बस उस लॉ को फॉलो कर लो तो उसके कारण कितनी उलझने साइंस की सुलझ जाती है कि नहीं? कितने न्यूमेरिकल्स हमारे सॉल्व हो जाते हैं, कितने स्पेस रिलेटेड उलझने हमारी खत्म हो जाती है. इनफैक्ट इंटरस्टेलर में वही एक फॉर्मूला यूज करा था ना इन लोगों ने, एक फॉर्मूले के आधार पर कहां का कहां उन्होंने पहुंचा दिया बात को. ये सारे जो पांच बातें मैं कह रही हूं ये पांचों फॉर्मूलेस हैं. तुम ये मत सोचना कि अरे इनसे क्या होगा. ये किसी एनलाइटेंड ने जो भी स्पिरिचुअल लॉबीज के अंदर रोम करते हैं ऐसे मास्टर्स ने, द मास्टर्स हु आर रोमिंग इनटू स्पिरिचुअल लॉबीज दे हैव डिस्कवर्ड दीज लॉज. और अगर तुम इन लॉज को अप्लाई करोगे अपनी लाइफ में यू आर गोइंग टू गेट सॉल्यूशन आंसर हैप्पीनेस इन एनी सिचुएशन यू आर इन. फर्स्ट क्या था? नंबर टू ग्रेटिट्यूड फॉर गेन. नंबर थ्री प्रिंसिपल ऑफ एम्पथी. नंबर फोर दिन में एक अनकंडीशनल एक्ट जरूर हो. दिन में एक अनकंडीशनल एक्ट जरूर हो. और वो बूढ़ी औरत वाला नहीं, तुम्हें मालूम है ना इधर से उधर और उधर से इधर सारे रख जाते थे उसको, ऐसा नहीं. सामने तुम्हें पता चले कि सामने वाले को जरूरत है और तुम बिना किसी कामना के या बिना उसके मांगे तुम उसको हेल्प कर सको. गिविंग नोट्स, गिविंग हेल्प इन एनी अदर काइंड और थिंग और एनी थिंग, काइंड कैश थिंग एनीथिंग. Follow at least one thing. And number five, stay away from negative influences. Stay away from negative influences. तुम अभी इतने होशियार नहीं हो, तुम अभी इतने समझदार नहीं हो कि तुम नेगेटिव से भी पॉजिटिव सीख लो. जिंदगी में दो तरह के लोग होते हैं, अच्छे और बुरे. कबूल? कबूल है कि नहीं? एक अच्छे और एक बुरे. कौन निर्णय करता है? एक हाँ उनकी डीड, यस उनकी डीड्स है. बाकी दिस इज अ जनरल स्टेटमेंट गिवन इनटू अ सोसाइटी. दाऊद इब्राहिम इज अ गुड मैन और बैड मैन? बैड. बट ही मस्ट बी गुड टू द पीपल हु आर फॉलोइंग हिम, इजंट इट? ही मस्ट बी गुड टू हिज ब्रदर, ही मस्ट बी गुड टू हिज सिस्टर, ही मस्ट बी गुड टू द वन हु इज राइट हैंड टू दाऊद इब्राहिम, इजंट इट? लेकिन जनरल रूल ऑफ द सोसाइटी क्या कहता है? दाऊद इज नॉट अ गुड पर्सन. दाऊद इज, ये दाऊद के पास सुनी जाने वाली ना, चलो कोई भी हो, दाऊद तो कितने सारे हैं, हम उसको बोल देंगे तब ऐसे. तो दाऊद इज नॉट अ गुड मैन, जनरल उसका इंप्रेशन क्या है? इसी तरह तुम भी लाइफ में ना एक जनरल इंप्रेशन को अपना आधार बनाओ कि तुम्हें कौन सी कंपनी को चूज करना है, कौन सी को नहीं करना. बिकॉज व्हाट हैपेंस ना, यू आर नॉट दैट मैच्योर कि तुम गलत से भी राइट सीख के आ जाओ. तुम दाऊद से कुछ राइट नहीं सीखोगे. हाँ ही कुड बी राइट टू यू, ही कुड बी गुड टू यू, बट गुड डजंट मीन राइट, इजंट इट? तुम्हें स्मोक करना गुड लगता है बट इज इट राइट? तुम्हें ड्रिंक करना गुड लगता हो बट इज इट राइट? गुड इज नॉट नेसेसरीली राइट ऑलवेज, मेक श्योर. तो जो जनरल रूल अबाइड करते हैं कि ये गुड सेट ऑफ पीपल है, ये बैड सेट ऑफ पीपल है, तुम गुड से तो अच्छा सीख सकते हो लेकिन तुम बैड से कभी अच्छा नहीं सीख सकते. हाँ वो बैड तुम्हारे लिए गुड हो सकता है बट दैट डजंट मेक इट राइट, इजंट इट? सो कीप योरसेल्फ अवे फ्रॉम नेगेटिव इन्फ्लुएंसेस. जो भी नेगेटिव, एक जनरल रूल के साथ जाओ. सत्संग इज अ गुड और बैड? गुड फॉर गुड एंड बैड फॉर बैड, ऐसा? इवन गुड फॉर गुड एंड बैड फॉर, ठीक है तुम जाग रहे हो सारे, दैट्स गुड. इट्स गुड फॉर गुड एंड गुड फॉर बैड. सत्संग यानी इट्स अ कंपनी ऑफ
गुड-माइंडेड पीपल, लाइक-माइंडेड पीपल. लाइक-माइंडेड पीपल तो बार में भी मिलते हैं, लाइक-माइंडेड पीपल तो पब में भी मिलते हैं. सारे नींबू पानी पीने वाले बैठे होंगे पब में, कौन बैठेगा? सारे दारू पीने वाले ही तो पब में लाइक-माइंडेड होते हैं, बट गुड-माइंडेड नहीं होते. सत्संग इज अ प्लेस वेयर देर आर लाइक-माइंडेड पीपल एज वेल एज गुड-माइंडेड पीपल. एंड वॉट मैटर्स इज गुड-माइंडेड पीपल, नॉट लाइक-माइंडेड पीपल. ऐसी कंपनीज ढूंढो जो तुम्हें पॉजिटिव इन्फ्लुएंस करे. और तुम क्या कंपनी ढूंढते हो? इंटरनेट की, फ्रेंड्स की, गॉसिपिंग की, बुक्स की, मैगजीन्स की, जिसके अंदर खाली ट्रैश है, जो जो ना तुम कभी उस ट्रैवलर की जगह पे जाने वाले हो, लेकिन फिर भी तुम पढ़े जा रहे हो. कौंडे नास्ते पढ़ता है आजकल, तो तू कहाँ जाने वाले इन सब जगह पर? अभी तो मेरी डेस्टिनी में यहाँ सब जगह घूमना, लेकिन फिर भी ये पढ़ रहे, क्यों पढ़ रहे हो? कीप योर सेल्फ अवे फ्रॉम नेगेटिव इन्फ्लुएंसेस. जो भी पॉजिटिव इन्फ्लुएंसेस है उसके साथ रहो. सो नंबर वन, नंबर टू, पेन के अंदर लर्न करो, नहीं तो वो पेन वापस लौट लौट के आता रहेगा. और गेन के अंदर ग्रैटिट्यूड एक्सप्रेस करो. नंबर थ्री, प्रिंसिपल ऑफ एम्पैथी. हाँ, और ग्रैटिट्यूड के अंदर मैंने अपनी डायरी में लिखा है, एक चीज जरूर मान लेना, तुम्हारा ग्रैटिट्यूड जो है ना वो इमीडिएट होना चाहिए. इमीडिएट. तुम्हें कोई अभी फूल दे रहा है और तुम 6 महीने बाद थैंक यू बोलते हो क्या? नहीं. कोई भी सिचुएशन आ रही है, कोई तुम्हें बेस्ट ऑफ लक कह रहा है, तुरंत थैंक यू. कोई सिचुएशन अच्छा है, इमीडिएटली से थैंक यू गॉड. वाओ, व्हाट अ लवली वेदर. दिल्ली में ऐसा मौसम तुमने देखा था कभी? 2 दिन से क्या अद्भुत बारिश और मौसम और हवा, और देखो तो पूरी दिल्ली का प्रक्षाल हो गया. और ना पता नहीं वर्ड यूज करना चाहिए कि नहीं, लेकिन प्रक्षाल हो गया, मुझे तो ऐसा लग रहा है. प्रकृति भी पूरी नहा के बैठी, नहा धोके तैयार होके बैठी है कि नहीं? सी, एंजॉय करो इस चीज को. तो ग्रैटिट्यूड इसके लिए भी एक्सप्रेस करो. व्हाट अ गुड गुड सीजन, वेदर, व्हाट अ गुड रेनफॉल. इमीडिएट होना चाहिए, सिंसियर होना चाहिए ग्रैटिट्यूड. सिंसियर मतलब फ्रॉम योर हार्ट. सिंसियर मतलब तुम्हारे दिल से तुम किसी को थैंक यू कहने चाहिए. और नंबर थ्री, इट शुड बी स्पेसिफिक. इस सिचुएशन के लिए तुम थैंक यू कह, हाँ थैंक यू फॉर एवरीथिंग, ऐसा नहीं, नॉट लाइक दिस. बी स्पेसिफिक इन एक्सप्रेसिंग योर थैंक यू. आपने ये किया ना उसके लिए थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच सिमरन, तुमने आज ये खड़े होके लिख दिया ना, क्योंकि मैं बोलती हूँ लिखती हूँ तो मेरे को लगता है आई एम बिकमिंग ब्रेथलेस, इसलिए मैंने इसको बोला. एंड थैंक यू सो मच, आई सिंसियरली एक्सप्रेस माई ग्रेटिट्यूड. आई एम स्पेसिफिक दैट आई एम एक्सप्रेसिंग फॉर दिस थिंग, नॉट फॉर द स्पीच. Not for the speech. And third, I'm immediate. See, immediately I'm expressing my gratitude. Okay. So number one is be the part of solution. Number two. Number three. Follow the principle of empathy. Number four. Unconditional action. तुम्हारी कहीं ना कहीं दिन में एक बार जरूर होनी चाहिए. आज से शुरू करोगे कि नहीं? ये खाली सुनने आते हो कि कुछ करने भी आते हो? खाली सुनने आते हो कि कुछ करते भी हो? सी, द बिगेस्ट चैलेंज इन लाइफ इज नॉट दैट यू डोंट हियर एनफ गुड. द बिगेस्ट चैलेंज इन लाइफ इज नॉट दैट यू आर नॉट हियरिंग एनफ गुड, बट द बिगेस्ट चैलेंज इन लाइफ इज दैट यू आर नॉट इम्प्लीमेंटिंग वॉट यू आर हियरिंग. जैसे जैसे तुम इम्प्लीमेंट करना शुरू करोगे, तुम देखोगे तुम्हारी लाइफ एकदम सिंप्लीफाई होती जा रही है. नंबर फोर क्या है? हायर पर्पस. और नंबर फाइव, स्टे अवे फ्रॉम नेगेटिव इन्फ्लुएंसेस. और ये नेगेटिव डिसाइड कौन करेगा? जनरल रूल. गो बाय द जनरल रूल. थैंक यू सो मच सिमरन इसके लिए. चलो, नहीं अभी तो सेशन चल रहा है तो मुझे थैंक यू मत कहना. अच्छा, सिमरन प्रभु को. आज के सेशन में हमने क्या क्या सीखा? नंबर वन, आई एम व्हाट आई एम लुकिंग फॉर. पक्का? हम क्या ढूंढ रहे हैं? इटर्नल एंड इनफाइनाइट हैप्पीनेस. दूसरा पार्ट सेशन का क्या था? हमने लॉ ऑफ कर्मा सीखा, और लॉ ऑफ कर्मा के दो पार्ट्स हैं, प्रिंसिपल ऑफ सेल्फ एफर्ट. डोमिनेटिंग पार्ट कौन सा है उसमें? सेल्फ एफर्ट, फ्री विल. सी, हु इज गॉड? यू नो, आकाश में बैठा हुआ आदमी नहीं है. तुम ये तो बोलना मत कभी. गॉड कौन है? गॉड को इंग्लिश
इंग्लिश में जब गॉड हम लिखते हैं तो गॉड को जब हम डिवाइड करते हैं, जैसे हम लोग हर बात को एब्रीवेशन की फॉर्म में डाल देते हैं ना, फेथ फियर, वैसे गॉड को क्या बोलते हैं? जनरेटर, ऑपरेटर एंड डिस्ट्रॉयर, बोलते हैं कि नहीं? जी ओ डी मीन्स द वन हु जनरेट्स, नंबर टू ओ मीन्स द वन हु ऑपरेट्स, एंड नंबर थ्री डी मीन्स द वन हु डिस्ट्रॉयज. जनरेटर, ऑपरेटर, डिस्ट्रॉयर. नाउ हु इज द जनरेटर ऑफ योर डेस्टिनी? Who is operating your destiny and who can destroy their destiny? Then you become God. So simple. You are God. Yes. Really? See, God आकाश में बैठा हुआ कोई व्यक्ति नहीं है. God is available to you. God is, ध्यान से सुनना, God is available to you in the form of I. ये गॉड अलग अलग ढंग से हमें मिलता है, तो तुम्हें किस तरह मिला है? इन द फॉर्म ऑफ आई बीइंग, जो तुम हो उसी की फॉर्म में तुम्हें गॉड मिला है. सिंस यू कैन जनरेट योर डेस्टिनी, यू कैन, यू आर ऑपरेटिंग योर डेस्टिनी विद योर सेल्फ एफर्ट्स, एंड यू कैन डिस्ट्रॉय योर डेस्टिनी विद गुड सेल्फ एफर्ट्स. नाउ यू बिकम योर गॉड. दैट्स इट. एंड दिस गॉड समझने से तो बहुत कुछ होता ही है. डेफिनेटली द इंटेलेक्ट पार्ट ग्रोज थ्रू ऑल दिस अंडरस्टैंडिंग. तुम दो घंटे पहले इस सेशन में आए और दो घंटे बाद, यानी अब के बाद नहीं, यानी उसके वहां से लेकर अभी तक का करूं, यानी दो घंटे बाद जब इस सेशन से बाहर जाओगे, यू आर नॉट गोइंग टू बी द सेम पर्सन, इजंट इट? यू हैव लर्न सो मेनी न्यू थिंग्स, सो मेनी डिस्टिंक्टिव थिंग्स, सो मेनी spiritual things, so many ethical things into this session. और यहां तक कि आज तो तुम्हें यह भी समझ में आया कि you are the one you are seeking for, I am the one I am looking for, and this God, God concept जो है, God is available to you in the form of I. और इस God को experience, देखो समझ तो तुम्हें सभी आ गया, सारी बातें समझ में आ गई आज तुम्हें, लेकिन experience करने के लिए you have to enter into the meditation. और गॉड के पहले पहले एक्सपीरियंस तुम लोग आना, अगर तुम्हारे पास समय हो ना तो तुम लोग नारद भक्ति सूत्र के भी सेशंस में आओ, जो एवरी अल्टरनेट संडे हम लोगों के होते हैं. गॉड को एक्सपीरियंस करने के ढंग बताए जा रहे हैं, और गॉड को एक्सपीरियंस करने के ढंग में जो पहला कनेक्शन होता है, द फर्स्ट एक्सपीरियंस इज डन हियर. इसीलिए बहुत कारण है कि इस जगह की अध्यात्म सूत्रों में, स्पिरिचुअल वैल्यूज के अंदर, इस जगह की एक अलग ही इंपॉर्टेंस बताई गई है. बिकॉज गॉड इज समथिंग व्हाट यू, गॉड इज इक्वल टू आई, आज प्रूव किया ना, गॉड इज अवेलेबल टू यू इन द फॉर्म ऑफ आई. और आई के पास जो मेजर फैकल्टी है वो कौन सी है? थिंकिंग, बुद्धि, थिंकिंग की फैकल्टी है उसके पास. और इसी थिंकिंग फैकल्टी के अंदर ही तुम्हारी मेमोरीज भी हैं स्टोर, तुम्हारे थॉट्स भी स्टोर्ड हैं, तुम्हारे कितने सारे डिस्टिंग्विश किए हुए जो कुछ भी डेटाज है सब कुछ स्टोर्ड है कि नहीं? इसी एक ब्रेन के अंदर योर मेमोरी, योर डेटाज, योर थॉट्स, एवरीथिंग इज स्टोर्ड हियर. डू यू एग्री और नॉट? या फिर किसी के हाथों में भी डेटा स्टोर होते हैं, किसी के पैरों में, किसी के किडनी में डेटा स्टोर होते हैं? नहीं, एक ही जगह है जहां सारा डेटा स्टोर होता है. एंड सम हाउ ओवर द पीरियड ऑफ दीज सो मेनी इन्यूमरेबल साइकल्स ऑफ बर्थ एंड डेथ, हम लोग भूल गए हैं कि आई इक्वल टू गॉड. प्रैक्टिकली तो तुम्हें प्रूव करा दिया, थ्योरेटिकली तो तुम्हें प्रूव करा दिया कि आई इक्वल टू गॉड, लेकिन एक्सपीरियंस करने के लिए, अगेन द हु कैन एक्सपीरियंस? योर माइंड, योर ब्रेन, उसके पास ही तो कैपेसिटी है. इवन तुम्हारे पैर में भी कांटा चुभ जाए ना, तो पहले मैसेज कहाँ जाता है? तुम्हारे नर्वस सिस्टम के पास, उसके बाद पूरा वेंस के थ्रू कैरी होके पैरों तक आता है. आता है, तुम मालूम है कि नहीं? सारा मैसेज पहले यहां जाता है और वहां से फिर, यस इन अ फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड्स इट हैपन्स, इसलिए तुम्हें पता नहीं चलता, लेकिन पहला मैसेज जाता यहां है. इसलिए हम भी जो मेडिटेशन करेंगे टू एक्सपीरियंस दिस गॉडहुड विद इन, हमारे अंदर जो गॉड है उनको एक्सपीरियंस करने के लिए, उसमें बहुत इंपॉर्टेंस है इस जगह की. और इस जगह को बोलते हैं आज्ञा केंद्र. लर्न वन मोर वर्ड, आज्ञा केंद्र. जो लोग आते हैं उन्हें तो पता होगा, लेकिन जो नहीं आते, लर्न दिस इज कॉल्ड आज्ञा केंद्र, फोरहेड चक्र. यू कैन ऑल्सो कॉल इट फोरहेड चक्र. अभी हम 10 मिनट के लिए मेडिटेट करेंगे. डू यू हैव टाइम?
You have? You won't sleep? It's okay. If you sleep also, then it's okay. It's free will. You can do anything. जैसे जैसे मैं आपको गाइड करती हूँ, बस 10-15 मिनट के लिए एक छोटा सा मेडिटेशन एंड देन वी विल लीव द सेशन. इट विल कम टू द कंक्लूजन. लाइट्स थोड़ी कम करा दो. इस तरह से ऊपर बैठो कि तुम्हारे पैर दे शुड बी टचिंग द फ्लोर. योर हो सके तो अपने फुटवेयर निकाल दो, हो सके तो अपना शूज जो पहना है निकाल दो. अपने दोनों हाथों को यू कर लो दिस वे एंड पुट इट ओवर योर नीज. अपने घुटनों के ऊपर उन्हें रख दो. ट्राई टू सिट स्ट्रेट, जितना हो सकता है स्ट्रेट बैठो एंड जेंटली क्लोज योर आईज. वेरी जेंटली क्लोज योर आईज. टेक अ डीप ब्रेथ. लेट योर स्टमक एक्सपैंड. होल्ड द ब्रेथ and breathe out. Once again, take a deep breath. Let your stomach expand. Hold the breath and breathe out. Once again, take a deep breath. Let your stomach expand. Feel your stomach expanding. Hold the breath. Exhale out. Breathe out. Once again, breathe in, stomach expand, feel the expansion in stomach. Breathe out. With a smile on your face and all the face expressions just releasing, your eyebrows releasing, no stretch marks on your face, just release your entire face. Relax. Release the stretched muscles on your face, in your body. कहीं पर भी शरीर में, चेहरे पर कोई तनाव की रेखा है, उसे हट जाने दो. Relax करो. चेहरे पर एक मुस्कान आ जाए, with a smile on your face. जिंदगी की बड़ी बड़ी गुत्थियां बस ऐसे ही सुलझती है. Once again, take a deep breath. Feel your stomach expanding. Feel करो and breathe out. एक और बार, breathe in. Feel your stomach expanding. Enjoy and breathe out. Exhale. Once again, breathe in, hold the breath, feel the stomach expanding, breathe out. कुछ देर के लिए बस इसी तरह अपने फूलते और सिकुड़ते पेट को महसूस करते रहो. जब आप ब्रीथ इन करते हैं तो स्टमक फूलता है, और जब आप ब्रीथ आउट करते हैं तो स्टमक सिकुड़ जाता है. When you breathe in, stomach expands. When you breathe out, stomach contracts. Your entire focus, तुम्हारी पूरी एकाग्रता, focus, पेट के भाग में आ जाए और feel करो stomach expand हो रहा है, contract हो रहा है, but with a smile on your face. With the understanding that I am the one I am looking for. मैं ही हूँ जिसे मैं खोज रहा हूँ. वह अनंत आनंद, eternal and infinite happiness, मैं ही हूँ. और इसे तुम अपने भीतर ही पा सकते हो.
और जिस क्षण तुम इसे पा लेते हो, अनुभव कर लेते हो, उसी क्षण तुम भी ईश्वर कहलाते हो। यू बिकम गॉड। इस गॉड के पहले पहले अनुभव तुम्हें फोरहेड चक्र यानी आज्ञा केंद्र पर होता है। अभी अपना एंटायर फोकस अपनी आईब्रोज के बीच में रहे आज्ञा केंद्र पर ले आए। बस फोकस करें और अभी एक म्यूजिक शुरू होगा। फील करें कि म्यूजिक की बीट्स आपके आज्ञा केंद्र को टच कर रही है। म्यूजिक की बीट्स फील, दिस इज अ टेक्निक, फील दैट द बीट्स ऑफ म्यूजिक आर टचिंग योर आज्ञा चक्र। स्टार्ट द म्यूजिक। Enjoy the music, feel the music touching your Agya Kendra. Have a smile on your face and feel the beats. रिलैक्स यानी वापस अब अपने फूलते और सिकुड़ते पेट को महसूस करो। आप महसूस कर पाएंगे शरीर में एक अलग ही हल्कापन। आप महसूस कर पाएंगे दिमाग में जिस गति से विचार चल रहे थे वो स्लो डाउन हो गए हैं। पूरी एकाग्रता से जस्ट फील योर स्टमक एक्सपैंडिंग एंड कॉन्ट्रैक्टिंग। व्हाइल यू ब्रीथ इन योर स्टमक इज एक्सपैंडिंग, व्हाइल यू ब्रीथ आउट योर स्टमक इज कॉन्ट्रैक्टिंग। विद अ स्माइल ऑन योर फेस, इट्स ग्रेट टू लर्न दैट आई एम गॉड, बट इट्स अ ब्लिस टू नो दैट आई एम गॉड, to experience that I am God. And repeatedly you are sent into this human life to know that you are God. Antim kuch minton ke liye abhi om dhvani shuru hogi. You have to focus. तुम्हें कहाँ फोकस करना है समझ लो। तुम्हारे शरीर का जो सबसे ऊंचा शिखर है, द हाईएस्ट पीक ऑफ योर फिजिकल बॉडी, दैट इज कॉल्ड क्राउन चक्र, सहस्त्रार। तुम्हारे बालों के बीच में तुम्हारे सिर का सबसे ऊपरी हिस्सा यानी तुम्हारे फिजिकल बॉडी का भी
जो सबसे ऊपरी हिस्सा है वहां पर पूरा फोकस ले आना, और जो ओम ध्वनि अभी शुरू होगी जस्ट फील इट फॉर जस्ट फ्यू मिनट्स. फोकस ऑन क्राउन चक्र एंड फील द ओम फ्लोइंग फ्रॉम दैट चक्र. स्टार्ट द म्यूजिक. पूरी एकाग्रता सहस्त्रार में क्राउन चक्र. Forget your body. रिलैक्स. बस लास्ट एक आध मिनट यूं ही बैठे रहो. फील द लाइटनेस इन बॉडी. फील द लाइटनेस इन योर माइंड.